Hello everyone, on behalf of India Foundation for the Arts, welcome to another evening of our project showcase. As some of you know, India Foundation for the Arts is an organization that makes grants and implements projects across the country in the area of arts and culture. Over the last 26 years, we've made possible about 750 such projects across various languages, regions, artistic disciplines, looking at the various concerns that scholars and artists have in the region. Now, other than making these projects possible, we also try and bring these projects to you through these kind of public events that we organize. Before the pandemic, these events would be physical ones, and we hope that we're going to go back to it soon, doing this across smaller towns and cities with our local partners. But for the time being, these are online Zoom conversations, which we are also going live on the IFA page. So if you have friends who would like to join us now and has not registered, you can ask them to join us over the IFA Facebook page. Now, today we have a very special presentation for us. This is a project that is made special also because this is in collaboration with the People's Archive of Rural India, PARI. And this has been generously supported by the Goethe Institute, Max Müller Bhavan, New Delhi. And this project was made possible under the Archives and Museums program, which is one of the many programs at IFA. And I will request my colleague Ritika to tell you a little bit about the program, the project, and the speakers who will be talking to you. But before that, quickly a few house rules. You know this, there is a chat section. Today's conversation is going to be in English and in Hindi and Marathi, but you will have the English translations in your chat boxes. And also on Facebook, we will be putting up the English translations of the presentation. And if you have any questions, you have the Q&A box. You can ask the questions again in Hindi, Marathi, or in English as you would like to. And there'll be somebody from IFA who will direct these questions to our speakers at the end of the project showcase today after they've finished sharing their presentation with us. So with that, welcome Ritika, and over to you. Thank you, Avridhi. Hello everyone. I'm Ritika. I oversee the Archives and Museums program. The Archives and Museums program seeks to energize institutions like archives and museums to activate their collections. And we do this by implementing projects with our project coordinators, encouraging scholars, researchers, and various other creative practitioners so that they can engage with these collections, work on them, and over a period of a year, produce outcomes which can be books, monographs, essays, and also creative outcomes figuring from a film, documentary, games, podcasts, etc. So today's speaker, Keshav Vaghmare, will present and talk about one of his outcomes, which he worked in collaboration with PARI. As you can find from the title of the session, Keshav Vaghmare has been working on Dalit Adivasi Adhikar Andolan since 2012, and he has been documenting the Marathwara communities for several years now. He will be talking today how songs by the Shahirs of Marathwara created a political consciousness amongst the people since 18th century. The session will look at the work of 8 female and male Shahirs whose songs continue to be a source of inspiration for the marginalized community to fight the caste oppression and sustain Dalit movement in rural areas of the region. Keshav ji will be in conversation today with Medha Kale. To introduce Medha Kale, she is based out of Pune and has worked in the field of women and health. She's also the translations editor Marathi at the People's Archive of Rural India. Thank you. Over to you, Keshav ji. सभी का स्वागत है. स्लाइड प्लीज.
सभी का स्वागत है इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट एंड पीपल्स आर्काइव फॉर रूरल इंडिया मेधाधाई अरुंधति रुतिका तनवीर और इस प्रोग्राम में जो सभी शामिल का मैं दिल से शुक्रगुजार हूँ। तो पहले मैं ये अपना प्रेजेंटेशन पीपीटी के थ्रू करने जा रहा हूँ, तो एक नेक्स्ट पीपीटी प्लीज, नेक्स्ट। हाँ, तो जो इंस्पायरेशन है कि मैं इस परियोजना के प्रति कैसे आकर्षित हुआ, इसकी एक रोचक कहानी है और ये कहानी मेरे बचपन के साथ जुड़ी है। मेरे दादाजी एक खेत मजदूर थे, वो दिन भर मेहनत करने के बाद रात में एकतारी भजन गाते थे। वो सैकड़ों भजन और लोक कथाओं के अच्छे जानकार थे। उम्र के 90 साल में जब उनका निधन हुआ तब वो अपने घर में बाहर मौजूद ओसरी पर बैठकर एकतारी बजाते हुए भजन गा रहे थे। उन्होंने अपनी बगल में एकतारी रखकर ही अंतिम सांस ली। मैंने अपने बचपन में दादाजी से ऐसे कई भजन बहुत बार सुने हैं, लेकिन वो उम्र उन भजनों को महत्व और अर्थ को समझने की नहीं थी। बाद में जब थोड़ा बड़ा होकर मैं स्कूल में जाने लगा तो ये जान गया कि हमारे गांव में जो रायरन लोग आते हैं, ऊपर वो पीपीटी में जो दिखाई दे रहा है, ये रायरन कम्युनिटी के लोग हैं। ये रायरन कम्युनिटी के जो लोग हैं महार जाति की ही एक उपजाति है और वो अपने पूरे परिवार के साथ और ढोलक तथा हारमोनियम को लेकर गांव गांव में घूमते हैं। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर के गीत गाते हैं। डॉक्टर अम्बेडकर के कई भाषण तथा लिखित सामग्री अंग्रेजी में होने तथा ब्राह्मणवादी व्यवस्था द्वारा शिक्षा से वंचित रखे जाने की वजह से जो हाशिया के जाति समूह के लोग हैं वो डॉक्टर अम्बेडकर की वैचारिक की को समझना उनके लिए मुश्किल था, लेकिन डॉक्टर अम्बेडकर के विचारों और मूल्यों को जन जन में प्रसारित और प्रसारित करने का कार्य यह रायरन जाति के गीतकार एवं कलाकारों ने किया है। महार सत्याग्रह, पुणे करार, कालाराम मंदिर सत्याग्रह, गोलमेज परिषद, उनके समाचार पत्रों के नाम, बाबा साहब अम्बेडकर के जो समाचार पत्र थे जनता, प्रबुद्ध भारत, समता, ये जो अम्बेडकरी आंदोलन में जो महत्वपूर्ण घटनाएं पहले पहल मैंने इन्हीं रायरन लोगों से सुनी है। मैंने अपनी छात्र दशा में शाहिर आत्माराम साड़े के बारे में भी बहुत कुछ सुना था। मैंने उनके कुछ गीत अन्य गायकों से सुने थे, लेकिन ये बात मेरी स्मृतियों से कब की विस्मृत हो चुकी थी। ऐसे में आत्माराम साळवे पर नमिता वाइकर द्वारा लिखी एक कहानी मैंने पारी वेबसाइट पर पढ़ी है। वो जो मैंने लिंक दी है द पोएट ऑफ स्मॉल थिंग्स, ये जो नमिता वाइकर ने वो अपने पारी के वेबसाइट पर आत्माराम के बारे में कुछ लिखा था। तो ये स्टोरी पढ़कर फिर से मैं आत्माराम साळवे की गीतों की खोजबीन करने के बारे में सोचने लगा। ये स्टोरी पढ़ने के बाद मैंने कई जो गीत है आत्माराम साळवे के गीत, कई अपने साथियों से जो परिचित थे उनसे, कि ये गीत कितने गीत है ये खोजने का जब प्रयास किया तो मुझे 10 या 15 से गीत ज्यादा उनसे नहीं मिल रहे थे। इसलिए मुझे उनके जीवन और गीतों को खोजने की जिज्ञासा प्रबल हो गई और मैंने इसके बारे में एक प्रस्ताव इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट एंड पारी को भेजा और उन्होंने प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया, मुझे फेलोशिप बहाल की। उसके लिए मैं इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट एंड पारी को मैं फिर से एक बार धन्यवाद देता हूँ, क्योंकि इस फेलोशिप की बदौलत पहली बार मुझे आत्माराम साळवे के 150 से अधिक गीतों की पांडुलिपियां खोजने में मुझे सफलता मिली है। हिस्ट्री में जैसे कि नो डॉक्यूमेंट नो हिस्ट्री, ऐसा एक अपना इतिहास का एक जो रांकी स्कूल है इतिहास में, उसमें कहा जाता है, लेकिन यहाँ की जो जातिगत व्यवस्था है, इस जातिगत व्यवस्था ने कई सालों से ये जो हाशिया पर लोग हैं उन समूहों को कभी सीखने नहीं दिया, ज्ञान परंपरा से हमेशा उसको वंचित रखा। जातिगत समाज में जहाँ इंसानों की ही कुछ मूल्य नहीं है, वहां वो जो निचले जाति के लोग है उसकी एक संस्कृति, जीवन, वाद्य और संगीत का जो मूल्य है उनके लिए कोई नहीं है और यह मिलना भी ये मुश्किल है। शोषित समूह के पास कोई लिखित प्रमाण उपलब्ध नहीं होता है, इसलिए उनका ध्यान कोई इतिहास नहीं है,
इतिहास में विजेताओं ने अपना एक इतिहास लिखकर रखा है, लेकिन पराजितों का क्या? पराजितों ने अपना इतिहास भजन गीत मौखिक कथाएं आदि के माध्यम से संजोया हुआ है। जिनके दस्तावेज नहीं है, ऐसे समूहों के दस्तावेजों की खोजबीन कैसे करें? तब इन पदों गीतों भजनों तथा मौखिक कथाओं का महत्व हमारे सामने आया है। जैसे कि हम देख सकते हैं कि एक इतिहासकार गुंतर संतायमर ने एक गडरिया जो महाराष्ट्र में धनगर कम्युनिटी उसे कहा जाता है जाति का अध्ययन ऐसे ही कथाएं और गीतों के माध्यम से किया है। दूसरी एक जो स्कॉलर है डॉक्टर गेल आमवेट ने कई जो महात्मा फुले की हिस्ट्री जो है उन्होंने फिर से खोजी है। कई सत्यशोधक जो एक्टिविस्ट थे उनका एक उन्होंने साक्षात्कार लिए और उनके जलसों का अध्ययन किया तथा उनकी मौखिक परंपराओं का विश्लेषण करके एक इतिहास लिखा। सोशल रिवोल्ट इन कॉलोनियल इंडिया ये जो गेल आमेट का जो फेमस बुक है तो यही मेथोडोलॉजी गेल आमेट ने बेसिकली यूज किया था। तो दलितों का इतिहास जो है उनकी कला के उपकरण उनकी शायरी गीत भजन तथा मौखिक कलाकारों में समाया हुआ है। तो ये सारी बैकग्राउंड थी कि मुझे इंस्पिरेशन जो मिली कि ये क्यों खोजना है मुझे, ये शायरी का प्रोजेक्ट मुझे क्यों करना है। तो ये सारा अपना भी इतिहास ढूंढना था और जो बेसिकली मेरे दादाजी से जो मेरी मेमोरी चली आई थी कि जो एक तारा मैंने जो पीपीटी में लगाई हुआ है कि एक तारा दादाजी का आज भी मेरे घर में है और उसी को भी आते थे। तो ये सारा तो मुझे ऐसा लगा कि उसको एक सिस्टम माइस तरह से एक ठीक तरह से उसका एक स्टडी करना चाहिए और मैंने इसके लिए इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट और पारी के तरफ से एप्लीकेशन किया। उन्होंने मुझे ये ग्रांट दी और उसके बदौलत आज ये प्रोजेक्ट पूरा हुआ। इसके लिए मैं उसको धन्यवाद फिर से देता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सॉरी नेक्स्ट या जस्ट अ मोमेंट। मराठवाडा ओके मराठवाडा ही क्यों नैरेटिव फ्रॉम मराठवाडा। तो मराठवाडा की जो पहचान है जो मराठवाड़ा को ज्यादा नहीं जानते हैं उनके लिए मराठवाड़ा की पहचान एक सूखा बदहाली निजाम शासन गरीबी पलायन गन्ना कटाई मजदूरों की आपूर्ति करने वाला एक क्षेत्र के रूप में होती है। लेकिन इसके परे जाकर मराठवाड़ा क्षेत्र का अपना एक सांस्कृतिक इतिहास है। जैसे कि मैंने पीपीटी में दिखाया है कि ये दासो पंताची पासोड़ी विवेक सिंधु ये मराठी के पहले ग्रंथ है। महानुभव संप्रदाय की कई गाथाएं इसी क्षेत्र में लिखी गई है। लीला चरित्र जो चक्रधर स्वामी के द्वारा लिखा गया जो लीला चरित्र है वही इसी क्षेत्र में लिखा गया है। और ये लीला चरित्र में एक कथा है बहुत हमेशा मराठवाड़ा या महाराष्ट्र में मराठी में बेसिकली सब अपनी माँ अपने बच्चे को सुनाती है कि वो कथा एक कौवा और चिड़िया की कथा प्रसिद्ध है। इस प्रसिद्ध कथा को लीला चरित्र में कई बार पढ़े हैं लेकिन ये कथा बीड़ के अंबाजोगाई में लिखी गई है। बाद में नैनेश्वरी भी मराठवाड़ा में ही नेवासा जो है पैठन के नजदीक वही लिखी गई है। सार्थ विवेक सिंधु जो को मराठी का जो आद्य ग्रंथ कहा जाता है वही ये भी मराठवाड़ा में लिखा गया है अंबाजोगाई में। बाद में हेमाद्री के अनुरोध पर रामदेव राय ने चक्रधर जो महानुभव पंत के संस्थापक थे चक्रधर का खून किया था वो भी मराठवाड़ा में किया था। बाद में 1880 में आर्य समाज जो कि उसका बहुत स्वतंत्र आंदोलन में बहुत बड़ा योगदान रहा उसकी बहुत चर्चा भी हुई वो आर्य समाज की स्थापना भी मराठवाड़ा क्षेत्र के धारूर कस्बे में हुई थी। और ये आर्य समाज फिर एक हिंदू समाज को तथाकथित इकट्ठा करने जा रहा था और उसी के प्रोग्राम को लेकर यह आर्य समाज के एक संस्थापक में थे एक धर्म प्रचारक थे आर्य भानोजी। तो उन्होंने
धारूर के नजदीक एक उंदरी नाम का गांव है, तो वहां दलितों को आर्य समाज की दीक्षा दी थी और दलितों को जनेऊ पहनने का कार्यक्रम उन्होंने आयोजित किया गया था। तब गांव के सवर्ण लोगों द्वारा दलितों ने जनेऊ पहन लिए, इसलिए उन्हें जनेऊ पहनने की जगहों पर गर्म लोहे की छड़ी से दाग दिया था। तो यहीं से दलित मराठवाड़ा की दलित एट्रोसिटी शुरू होती है। और सन 1947 में जब हैदराबाद मुक्ति संग्राम के दौरान रजाकारों के सैन्यकर्मी मानने की वजह से दलितों की बड़ी संख्या में सवर्णों के उत्पीड़न का शिकार भी होना पड़ा, यही गुस्सा आगे चलकर मराठवाड़ा विश्वविद्यालय नामांतर आंदोलन के समय भी देखने को मिला है। दलित मोहल्ले ये रजाकारों के शिविर है, इस तरह का ये आर्य समाज द्वारा प्रचार किया गया, दुष्प्रचार किया गया। सरकारी रिपोर्ट के अनुसार नामांतर आंदोलन के दौरान दंगों में 150 से ज्यादा गांवों में दलितों के घर जलाए दिए गए थे। विभिन्न कारणों से 27 दलितों के खून किए गए थे और इस अमानवीयता के चलते 6000 से ज्यादा दलितों को अपना गांव छोड़कर शहरों को पलायन करने के लिए मजबूर होना पड़ा। ये गवर्नमेंट की रिपोर्ट है, उससे ज्यादा कुछ सच तो कुछ अलग ही है, लेकिन जो गवर्नमेंट ने जो रिपोर्ट बनाई थी उस रिपोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ। नामांतर आंदोलन के बाद दलितों की रोजमर्रा की जिंदगी से भी ये संघर्ष अभी तक खत्म नहीं हुआ है। आज भी मराठवाड़ा में दलितों को मंदिर प्रवेश नहीं है, उन्हें सार्वजनिक कुओं पर पानी भरने नहीं दिया जाता है, उनकी जमीन में खड़ी फसलें नष्ट की जाती है। इतना ही नहीं कि अंबेडकर का गीत गाने पर जान से मार दिया जाता है और इस तरह के तमाम अन्याय अत्याचार और उसके प्रतिरोध का इतिहास दलितों ने अपने शाहिरी जलसों तथा गीतों के माध्यम से बार बार मुकर किया है और लोकमानस के सक्षम लाया है। तो इसीलिए कि ये जो नैरेटिव है तो मैंने मराठवाड़ा इसीलिए चूज किया था। और ये जो मैंने दिखाया डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर मराठवाड़ा विद्यापीठ का ये जो यूनिवर्सिटी का जो कमान है, तो उसी को लेकर मराठवाड़ा में 17 सालों तक ये संघर्ष चला। ये जो लेफ्ट साइड में कि जो शहीद हुए उसके लिए 17 सालों में उनकी एक लिस्ट है, तो जो एक लॉन्ग मार्च उसी को लेकर चला था। तो ये मराठवाड़ा 17 सालों तक एक युद्ध भूमि बन गया था सवर्ण और दलितों के बीच। तो ये 17 साल जो डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर का नाम को लेकर जो यूनिवर्सिटी का मूवमेंट चला, तो ये दलितों में ये जो चेतना है वो कहाँ से आती है, तो ये खोजने के लिए ही मैंने मराठवाड़ा चूज किया था। ओके, नेक्स्ट स्लाइड। शाहिरी, ओके। तो ये शाहिर ये शब्द मराठी में फारसी शब्द शायर या शायर से लिया गया है, लेकिन ये उत्पत्ति के संदर्भ में मराठी ने भले ही ये शब्द मुस्लिम संस्कृति से अपनाया हो, फिर भी नाम विदेशी और वस्तु मात्र विशेष मराठी शैली वाली है। मराठी शायरी साहित्य के अध्येता मराठी में उपलब्ध प्रथम पोवाड़ा शिवकालीन अज्ञानदास या अग्निदास के पोवाड़े को मानते हैं। पोवाड़ा ये जो शब्द है संस्कृत भाषा से प्राकृत भाषा में आया है। पोवाड़ा महानुभव साहित्य के अंतर्गत ज्ञानेश्वरी में पाया जाता है। इस शाहिरे ने लोक रंजन के साथ साथ सार्वजनिक शिक्षा के लिए उल्लेखनीय कार्य किया। इस शाहिरे के संदर्भ में अन्नाबाऊ साठे का कहना है कि वीरों का यशोगान करना ही शाहिरी का धर्म है, अन्याय अत्याचार की खाल छीलना ही उसका कर्म है, लोक निष्ठा तथा देश प्रेम उसके अलंकार है। मराठी शाहिरी के आद्य निर्माता दलित है। दलित इस जीवन को जी रहे थे, वो प्रखर थे और उनके जीवन की प्रखरता शाहिरी में मुकर होने की वजह से वो शाहिरी पोला जैसी मजबूत और कठोर बन गई है। एक साधारण मनुष्य ने मनुष्यता के लिए सामान्य शब्दों में आख्यान या कवन रचे। इन्हीं रचनाओं को मुस्लिम शासन काल में शाहिरी नाम मिला। इस शाहिरी को शूद्रों ने सवारा, संरक्षित किया और अग्रगामी बनाया। इस मराठी भूमि पर संत पंत और तंत इस तरह की परंपरा प्रवाहित हुई। मराठी में एक कहावत है,
महारो मांगो का गान, कुंभों का दान और ब्राह्मणों का लेखन। महार मांगो की शाहिरी ने ब्राह्मणों के ज्ञान, किसानों के धान की बराबरी की, इसलिए महाराष्ट्र की शाहिरी दलितों की शाहिरी है, ऐसे अन्नाभाऊ साठे कहते हैं। अभी शाहिरी की जो शुरुआत होती है तो 17वीं सदी में जब शिवाजी महाराज ने दक्खन में स्वराज प्रस्थापित करने का आरंभ किया तो पूरे दक्खन को दलित से जागृत किया। युद्ध के मोर्चे पर सैनिक और पिछाड़ी पर शाहिर मौजूद रहते थे। केवल हथियारों से किसी भी जंग को जीता नहीं जाता, इसके लिए जनता को जागरूक होता है। इस जनता के मन में स्वराज्य के प्रति चेतना जगाने का कार्य शाहिरी ने किया है। इसलिए शिवाजी महाराज के स्वराज में शाहिरों को खुले दरबार में एक घोड़ा और एक सोने का तोड़ा देकर सम्मानित किया जाता था। दलितों की शाहिरी से प्रेरणा ग्रहण करने वाला स्वराज आगे चलकर रंगेल पेशवा में बनी रंगीन लावनियों ने बर्बाद किया। तो शिवाजी महाराज का काल, जो स्वराज खत्म होकर जब पेशवाई शिवाजी के स्वराज को टेक ओवर करते हैं तो ये शाहिरी का स्वरूप भी बदल जाता है। पेशवाई में बड़े ये जो पेशवाई में आती है तो शाहिरी एक लावनी में बदल जाती है, और पेशवाई में बड़े पैमाने पर वीर रस की जगह श्रृंगार रस ने ली है। विशेषकर पेशवाई के दौरान शाहिरी वांग्मय केवल अपने वरिष्ठों को खुश करने के लिए सृजित हुआ। पेशवाई में आश्रय पाने वाले शाहिरों में मुख्य रूप से आनंद फंदी, राम जोशी जैसे कई उच्चवर्णीय कवियों की तादाद बहुत थी, और पेशवा काल में रंगीन और उन्मादी बनी हुई शाहिरी ये जो फिर से जन जागृति से जोड़ने का प्रयास जो है तो महात्मा फुले ने किया। तो जब महात्मा फुले सामाजिक क्षितिज पर आते हैं तो पहला कुलवाड़ी भूषण शिवाजी महाराज का पोवाड़ा लिखते हैं, और वो शिवाजी महाराज का पोवाड़ा लिखते हैं, अब वो शिवाजी महाराज का पोवाड़ा फिर से शौर्य गान से गाना महाराष्ट्र में शुरू हो जाता है। और बाद में सन 1920 में एक जो महाराष्ट्र में जो तमाशा का कल्चर था, उस तमाशा का सम्राट कहा जाता था पट्टे बापूराव कुलकर्णी को। तो इस पट्टे बापूराव कुलकर्णी को एक तमाशे के क्षेत्र में भाऊ फक्कड़, जो एक दूसरा शाहिर था, दलित शाहिर था, उन्होंने सवाल जवाब में उसको मात दी थी, तो उसको हराया था। और ये पट्टे बापूराव कुलकर्णी और भाऊ फक्कड़ के बीच ये जो सवाल जवाब का डिबेट जो है वो 14 दिन तक चले। तो भाऊ फक्कड़ का जो नाम था तो उसका पक्कड़ नाम नहीं था, कि बाल गंधर्व ने भाऊ को सुना था तो भाऊ का कहा था कि भाऊ तेरा ये गाना फक्कड़ है, मतलब बेस्ट है, तेरा प्रेजेंटेशन बेस्ट है, ये सब फक्कड़ है, इसलिए उसी नाम से बाद में भाऊ को भाऊ फक्कड़ नाम से जाना गया। तो इस भाऊ फक्कड़ को, भाऊ फक्कड़ ने जब पट्टे बापूराव को मात दी तब कोल्हापुर के जो राजा थे छत्रपति शाहू महाराज, उस शाहू महाराज ने भाऊ फक्कड़ को अपने दरबार में बुलाया और भाऊ फक्कड़ का कार्यक्रम देख लिया, और उसके बाद भाऊ फक्कड़ से जो सत्यशोधक समाज के लिए उनके मूवमेंट को आगे बढ़ाने के लिए एक पूरक कोवाड़े और गीत भाऊ फक्कड़ से लिखवाए। तो भाऊ फक्कड़ ने वो लिखा है, सत्यशोधक समाज के बहुत सारे गीत जो है भाऊ फक्कड़ ने लिखे थे पहली बार। फिर बाद में सन 1920 में एक भारतीय राजनीति में बाबा साहब अंबेडकर का एक आगमन हो जाता है, और अंबेडकर का उभार होता है, और तत्पश्चात भीमराव कड़क, शाहिर घेगड़े आदि ने दलित समाज को जागृत करने में बहुत योगदान दिया है। शाहिर घेगड़े ने और भीमराव कड़क ने तो बाबा साहब के सक्षम ही समक्ष ही उसका अपना शायरी का प्रेजेंटेशन किया था, और भीमराव कर्डक को ही बाबा साहब ने कहा था कि भीमराव मेरी 10 जनसभाएं और आपका 1 जलसा बराबर काम करता है, लोगों में इतना प्रबोधन करता है, तो अपना प्रबोधन जारी रखिए, ऐसा खुद बाबा साहब अम्बेडकर ने भीमराव कर्डक को कहा था। ये भी एक विशेषता है महाराष्ट्र में और दूसरे मोमेंट में कि सभी राजनीतिक आंदोलन में गीतों की जो परंपरा ही नहीं दिखाई देती है, खास करके ये सिर्फ अंबेडकरवादी आंदोलन और वामपंथी आंदोलन में ही मिलती है। डॉक्टर अंबेडकर की जो आंदोलन धर्मी विचार तथा संदेशों को इन्हीं शाहिरों ने अशिक्षित तथा अनपढ़ समाज तक
हमेशा पहुंचाया है। ये विचार तथा संदेश जलसा, गीत, भजन, शायरी जैसे कई रूपों के मार्फत प्रचारित हुए हैं। ये कहने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है और आपको भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए कि शायरी वास्तव में इस शोषित समाज के जैविक बुद्धिजीवी है, जिसे ग्राम्सी ने जिसको ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल कहा था कि ये शायरी इस समाज के एक ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल बहुत दिनों से रहे हैं। तो ये जो शायरी जो है कि ये शायरी जैसे शुरू होती है संत पंत और तंत से, तो बीच में जो पेशवाई का जो समय है उसी में वो पेशवाई के समय में शायरी का जो मूल मतलब था कि अन्याय के खिलाफ लड़ने का जो मैसेज देने का ये जो संदेश था वही पेशवाई के समय में नष्ट हो जाता है या दूसरा रूप लेता है, लेकिन फिर से फूले से बाबा साहब अम्बेडकर आज तक जो रेजिस्टेंस की जो ट्रेडिशंस है, आंदोलन की जो ट्रेडिशंस है, उसी शायरी से आगे चलकर हम देख सकते हैं। अभी हम इस शाहिर में मैंने जिस आठ शाहिर जो है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। ओके, नेक्स्ट स्लाइड। शाहिर आत्माराम साळवे, ये जो मराठवाड़ा नामांतर के आंदोलन में उसका बहुत बड़ा रोल रहा है शाहिर आत्माराम साळवे। ये 70 के दशक में अंग्रेजी में के ग्रेजुएट थे, लेकिन अपना ये सारा जो करियर है वो करियर छोड़कर वो शायरी में आए, और मराठवाड़ा में ऐसा एक ही कोई गांव नहीं है कि जहां आत्माराम साळवे ने गाया नहीं है। कि जैसे कि दलित पैंथर महाराष्ट्र के मूवमेंट में, महाराष्ट्र में दलित पैंथर के मूवमेंट का बहुत अहम महत्व है, और उस दलित पैंथर को लिटरेचर बहुत सारा उसी समय में दलित पैंथर ने अपना लिटरेचर समाज के सामने लाया। जैसे कि नामदेव ढसा की हम पोएट्री पढ़ते हैं तो हमको दलित पैंथर क्या होता है ये समझ में आता है, लेकिन जैसे कि नामदेव ढसाल की पोएट्री से हम दलित पैंथर को समझते हैं, उसी तरह आत्माराम साळवे की जो शायरी से है, अपने गानों से हम दलित पैंथर को समझ सकते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को मैं जब से करने जा रहा था तो ये उसका आत्माराम का कोई लिखित डॉक्यूमेंट नहीं था, 10 या 12 के लोगों के यादों में था, लेकिन कुछ उसका रिटर्न डॉक्यूमेंट नहीं था। लेकिन मैं जब आत्माराम साळवे के गाने की खोज करते करते मराठवाड़ा घूम रहा था तो एक वजरकर नाम की जो 80 साल की लेडी थी, उन्होंने 40 साल पहले आत्माराम साळवे की एक लिखी हुई नोटबुक अपने घर में संभाल कर रखी थी, और उस लेडी ने जब मैं गया तो वो निकाल कर दिया, और उसी लिए आत्माराम साळवे की जो आज हमें 150 तक की गाने जो आज हमारे बीच में मौजूद है। इतना ही नहीं कि आत्माराम साळवे का जो फोटोग्राफ अभी दिखाई दे रहा है वो फोटो भी उपलब्ध नहीं था, तो ये फोटोग्राफ एक कोर्ट मैटर में देगलूर सेशन कोर्ट में उनके ऊपर एक केस चल रहा था उसी को लेकर, तो ये उसी कोर्ट से मिला था। और आत्माराम साळवे को अपने गाने के लिए, अपने सॉन्ग के लिए मराठवाड़ा से कई बार पुलिसों ने उसको हद्दपार भी किया था, इस जिले में उनको आने के लिए बंद भी किया था। तो आत्माराम साळवे एक मराठवाड़ा का जो फाउंडेशन रहा है, और खासकर नामांतर आंदोलन में कि उनके शायरी ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। ओके, नेक्स्ट। ये जो शाहिर दादू साळवे है वो टोटली दोनों आंखों से ब्लाइंड है, और जन्म से ही जब ये 2 दिन के थे तभी उनके आंखों में कुछ हो गया और वो ब्लाइंड हो गए। तो बेसिकली उनका ये योगदान रहा है कि जैसे कि वामन दादा करड़क अम्बेडकरी शायरी में एक बहुत बड़ा नाम है, लेकिन अम्बेडकरी शायरी में एक वामन दादा ने बहुत सारे गीत लिखे लेकिन कभी उसका डॉक्यूमेंटेशन नहीं किया था। 8000 से ज्यादा गीत वामन दादा ने लिखे है, और अभी महाराष्ट्र में बहुत सारा अगर खोजबीन करते हैं तो 5000 से ज्यादा वामन दादा के गाने मिलेंगे, लेकिन और भी 2500 गाने जो है कि वो मिलते नहीं है। लेकिन ये जो दादू साळवे है कि वामन दादा के साथ उन्होंने अपने जिंदगी के कई साल बिताए हैं, और 2500 से ज्यादा गीत वो उनको दिमागी याद है, उसको पढ़ने लिखने में तो कुछ समझ में ही नहीं आता है, लेकिन वामन दादा के जो सारे गीत है
2500 से ज्यादा गीत है उनको उनकी याददाश्त है और वो उसी तरह आज भी वो गाते हैं। और उन्होंने वामन दादा के गीत सारे कलेक्ट भी किया है और वामन दादू साहबे के थ्रू ही वो गीत हमें मिले हैं। और ये अम्बेडकरी मोमेंट जो चला था 52 से, तो बाबा साहब के बाद जो मोमेंट चला था दादा साहब गायकवाड़ और रूपवते और बीसी कांबळे, तो जो पोस्ट अम्बेडकराइट मोमेंट के उनके भी वो साक्षीदार रहे हैं और उसी मोमेंट को लेकर उसी हिस्टोरिकल क्षणों को लेकर उन्होंने अपने बहुत सारे गीत भी गाए हैं। ओके नेक्स्ट। वो कड़ू भाई का गाना सुनते हैं पहले। The song is not playing, huh? Okay. One sec. Maybe they're just trying to redo this. The next slide will play it. कड़ूभाई महाराष्ट्र में आजकल बहुत ही फेमस शाहिरा है। बेसिकली हमारी जो एजुकेशन की जो डेफिनेशन होती है उसकी तरफ से कड़ूभाई कभी स्कूल में नहीं गई है, लेकिन उनके जो अनुभव से उन्होंने जो सीखा है वो उनके पास बहुत समृद्ध है। लोक साहित्य जो ट्रेडिशंस है, गीत है, भजन है, ये बहुत सारा खजाना कड़ूभाई के पास है। जैसे कि हम रामायण को कहा जाता है कि अभी एक ही रामायण को इस समाज के ऊपर थोपा जा रहा है कि यही एक रामायण है, लेकिन ये कड़ूभाई ऐसी एक औरत है कि ये रामायण के 40 से ज्यादा अधिक वर्जन जानती है, उसके बारे में बताती है, उसकी कहानियां बताती है। और कबीर जो कबीर के जो गाने हैं तो उसके भी बहुत सारे गाने अभी जो हमने सुना है वही कबीर का दोहा है और वो एक तारे पे गाती है, तो उसके पास एक कबीर का एक समृद्ध खजाना है। और जो ट्रेडिशंस, पुरानी जो ट्रेडिशन चली आ रही है कि जैसे कि महाराष्ट्र में नाथ पंथ भी एक ट्रेडिशन था, तो वो नाथ पंथ के भी कुछ गाने कड़ूभाई गाती है। वारकरी जो संप्रदाय है तुकाराम से लेकर नामदेव तक, तो उसी के जो सारे भजन है वो कड़ूभाई गाती है। और बाद में वो खास करके जो अपना जो पुराना ट्रेडिशन है, धार्मिक ट्रेडिशन है, उसे छोड़कर वो अम्बेडकर गीतों को गाने लगती है और फार में बुद्धिज्म का वो एक्सेप्ट भी करती है और बुद्धिज्म के गाने गाती है। तो उसका एक बहुत बड़ा ट्रेडिशन रहा है। और ये जो अनपढ़, जैसे कि हमारे पढ़े हुए लोगों की जो डेफिनेशन होती है, लेकिन कड़ूभाई, हमने इतिहास में ये जाना है कि गार्गी और मैत्रेयी ने जो धर्म के ठेकेदार होते हैं उनके साथ कुछ डिबेट किए हुए, ऐसे हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं। लेकिन ये मॉडर्न पीरियड में भी कड़ूभाई ने जो आलंदी के जो धर्म के ठेकेदार है उनके साथ बहुत बड़ा डिबेट किया था और उस डिबेट में वो जीती थी। उतना बड़ा उनके पास जो एक मौखिक परंपरा से आया हुआ जो ज्ञान है वो कड़ूभाई के पास भरा पड़ा हुआ है। तो कड़ूभाई इस समय महाराष्ट्र में
बहुत फेमस और बहुत ही प्यारी शायरा है. ओके ये नेक्स्ट स्लाइड. शाही सॉरी मैंने मीरा उमर. हाँ, शाहिर मीरा उमर ये महाराष्ट्र में एक अकेली उमन है जो कि खंजीरी प्ले करती है. कि जैसे हमने देखा है ये खंजीरी बस छोटा लेदर इंस्ट्रूमेंट होता है और इसी एक खंजीरी पे वो ढोलकी भी बजाती है, हलगी भी बजाती है, संबल भी बजाती है. जो भी लेदर के इंस्ट्रूमेंट है वो सभी इंस्ट्रूमेंट वो अकेली संबल ये खंजीरी पे बजाती है, तबला भी बजाती है. तो हमारा मुंबई यूनिवर्सिटी जो कि म्यूजिक डिपार्टमेंट है उस म्यूजिक डिपार्टमेंट ने मीरा उमर की जो फिंगरिंग है जो खंजीरी पे होती है उस खंजीरी को पकड़ने की कोशिश की. लेकिन जब मैं वहाँ के जो प्रोफेसर थे प्रोफेसर चंदन सिवे करके तो मैंने उनसे पूछा कि मीरा उमर की जो फिंगरिंग है खंजीरी के ऊपर वो क्या पकड़ पाए क्या. तो उन्होंने कहा कि हमने तबला भी हम बच्चे को खंजीरी पढ़ा रहे हैं लेकिन खंजीरी पढ़ा रहे हैं लेकिन तबला के जैसे ग्रामर होता है कि तबला का ग्रामर हम खंजीरी को लगा रहे हैं लेकिन मीरा उमर जिस तरह से खंजीरी बजाती है उस तरह की खंजीरी का ग्रामर बांधने में वो भी असफल रहे हैं. तो ये अकेली औरत है कि जो एक खंजीरी महाराष्ट्र में बजाती है और ये जो खंजीरी उनको मिला है उनके हाथों में जो खंजीरी है तो वो खंजीरी 1960 की दशक में वो जब बस छोटी सी 10-12 साल की थी तो उसको जो महाराष्ट्र में ग्राम गीता लिखने वाले संत तुकड़ोजी महाराज ने उसको प्रेजेंट दिया था. क्योंकि उन्होंने पहला अपना प्रेजेंटेशन जो किया था वो तुकड़ोजी महाराज के सामने प्रेजेंट किया था और तुकड़ोजी महाराज इतने प्रभावित हुए कि बस इतनी छोटी सी बच्ची खंजीरी बजाती है और भारूड गाती है. तो तुकड़ोजी महाराज ने उनको कहा था कि तू बहुत बड़ी शाहिर बन जाएगी. तो ये तुकड़ोजी महाराज की जो लिगेसी है उस लिगेसी को लेकर आज जो मीरा उमर महाराष्ट्र में काम कर रही है. ओके नेक्स्ट. शाहिर गंगाधर पोर यह मराठवाड़ा के एक जो आंदोलन चला कैंपेन फॉर ह्यूमन राइट एडवोकेट एकनाथ आवाड़ उनके लीडर थे और 90 के दशक में लैंड को लेकर देवदासी को लेकर पोतराज को लेकर एक आंदोलन चला था. बहुत सारा सोशल रिफॉर्म का आंदोलन मराठवाड़ा में चला था. तो उस आंदोलन को जो कल्चरली लीड कर रहे थे वो थे शाहिर गंगाधर पोल. तो कैंपियन फॉर ह्यूमन राइट 90 के दशक में तो बहुत सारे तहसीले में जुलूस मोर्चा निकाला जाता था. तो इस जुलूस और मोर्चा के पहले जो गीत होते थे जो गाए जाते थे लोगों को उत्साहित किया जाता था. एक लोगों की एक चेतना बनाई जाती थी. उस चेतना बनाने के काम में गंगाधर शाही का बहुत बड़ा मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है. 100 से भी ज्यादा अधिक गीत उन्होंने उस आंदोलन के बारे में और कास्ट डिस्क्रिमिनेशन क्लास डिस्क्रिमिनेशन जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में उन्होंने लिखे हैं.
और एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण शाहीर गंगाधर कौर है. ओके नेक्स्ट. शाहीर राहुल अन्वीकर एक अलग ही अंदाज में वो गाते हैं. खासकर अंबेडकरी जो शाहीरी का जो प्रेजेंटेशन है वो उन्होंने बदल दिया है. अंबेडकरी शाहिरी का एक अपना फॉर्म था, एक अपना इंस्पायरेशन था, लेकिन राहुल अन्वीकर ने अंबेडकरी शायरी के साथ जो सूफी है, जो सूफी के प्रेजेंटेशन की जो मेथड होती है, सूफी जो लफ्ज होते हैं, वो बहुत सारे राहुल के गीतों में आते हैं. राहुल एक बेसिकली एक बड़े तमाशगीर, बाबा साहब तमाशा चलाने वाले हरिभाऊ अन्वीकर के बड़े छोटा बच्चा है. और राहुल अन्वीकर के जो पिताजी थे, तो महाराष्ट्र में एक पॉलिटिकल सटायर एक ड्रामा लिखा गया था, गाढ़वाचं लग्न. तो उस त्या गाढ़वाचं लग्न हे प्रेझेंट करणारे ते महाराष्ट्रामधले पहिले शाहीर होते. आणि बेसिकली त्याच्या वडिलापासून, म्हणजे निळू फुले हे महाराष्ट्रातले खूप मोठे अभिनेते होते, पण ते निळू फुले पण ह्या शाहीर राहुल अन्वीकरच्या वडिलापासून उनके पिताजी से बहुत प्रभावित थे. और उन्होंने बेसिकली अपने गाने में सूफी का बहुत बड़ा जो अंदाज है, सूफी का अंदाज वो अपने गाने में लाया है. और वो खास करके बहुजन समाज पार्टी के लिए हमेशा गाते हैं. उनको उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने कला रत्न पुरस्कार भी दिया था, वो यूपी गवर्नमेंट का. तो महाराष्ट्र में और उस सभी देश में भी बसपा की जो जनसभाएं होती है वो कभी राहुल अन्वीकर के गीतों के सिवा अभी तक नहीं हुई है. तो इसीलिए राहुल अन्वीकर को क्राउड पुलर फॉर बसपा ऐसा कहा जाता है. ओके नेक्स्ट स्लाइड. शाहीर पंचशीला भालेराव. शाहीर पंचशीला भालेराव हैज द रिकॉर्डेड ऑफ नॉन स्टॉप सिंगिंग फॉर 3 and 15 minutes. तो ये जो महाराष्ट्र में एक अकेली औरत है, किसी कहानी है कि वो फंड आए और उसके लिए गाना था. तो पंचशीला भालेराव ने जब गाने शुरू कर दिया था तो सिर्फ पानी पीने का जो थोड़ा सा समय था उसको छोड़कर, उनका एक रिकॉर्ड है कि उन्होंने 3 घंटा और 50 मिनट तक कंटिन्यू गाया है महाराष्ट्र में, और फिर भी वो अपना आवाज और वो जो है वो उन्होंने बनाए रखा था. लेकिन बाद में जब वो सब छोड़कर उसको बाबा साहब के मूवमेंट के बारे में समझ में आता है, तो ये लावणी और सब छोड़कर वो बाबा साहब के गाने गाने लगती है. और जैसे कि शाहिरी है मुंबईची लावणी, अण्णाभाऊ साठे ने जो एक महाराष्ट्र संयुक्त महाराष्ट्र के मूवमेंट में एक जो बड़ा छक्कड़ लिखी थी, तो उस छक्कड़ को जब अण्णाभाऊ साठे ने गाया था तो अभी तक किसी महिला ने उसको नहीं गाया था. तो पंचशीला भालेराव एक अकेली शाहिर है जो अण्णाभाऊ साठे की उन्होंने छक्कड़ अभी भी गाती है, और उसका परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छी तरह गाती है. और महाराष्ट्र में एक गाना भी बहुत फेमस है कि भीमराज की बेटी मैं तो जेबी मौली हूँ. तो ये जब गाना गाती है तो सारा जो मांस होता है तो नाचने लगता है. तो उसकी उसके गाने में एक बहुत बड़ी ताकत है लोगों में लड़ने की चेतना तैयार करने के लिए. ये पंचशीला भालेराव. नेक्स्ट. शाहिर मेघानंद जाधव जो है, उनकी भी ऐसी एक लड़ने की जो लीगेसी है वो है 70 के दशक में जब भारत को स्वतंत्रता मिली थी और 25 साल का जश्न मनाया जा रहा था, तो उसी समय भारता भारता तू कशाचा महान रे, तुझा या देशात हो तो घटनाकाराचा अपमान रे. मतलब ये देश कैसा बड़ा है कि इस देश में जो उसका फादर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है उसी का इंसल्ट होता है. तो इस तरह का उन्होंने गाना लिखा था, और वो गाना लिखने के बाद सोशल कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट हुआ और
मेघानंद के ऊपर एक कोर्ट खटलाई चला था विजयानंद जाधव के ऊपर। इस विजयानंद जाधव की ये छोटे चिरंजीव है मेघानंद जाधव। तो अपने पिताजी से वो अपने शाहिरी की लीगसी और लड़ने की लीगसी ऊपर लेकर आते हैं। दूसरी कि ये जो वामन दादा की जो गीत है कि वामन दादा जिस अंदाज में गाते थे, जिस तरह से वो अपना लिरिक्स बनाते थे, गाते थे, उसी तरह मेघानंद भी गाते हैं और मराठवाड़ा आंदोलन में उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन भी रहा है। और ये वामन दादा के बहुत ही यंग डिसाइपल है और वो वामन दादा को, वामन दादा की जो लिगेसी है वो आगे लेकर जाते हैं। ओके, थैंक यू, थैंक्स। मेरा नाम मेधा है और अभी आप सभी ने एक बहुत ही बढ़िया और बहुत एक यूनिक तरह का एक प्रेजेंटेशन हमने सबने देखा है। वी हार्डली नो ऑफ दलित शायरी इन महाराष्ट्र आउटसाइड महाराष्ट्र एंड केशव भाऊज वर्क एंड ऑफ डॉक्यूमेंटेशन एंड आर्काइविंग दिस आर्ट फॉर्म एंड इट्स नॉट जस्ट एन आर्ट फॉर्म बट इट्स अ लेगेसी ऑफ अ पोलिटिकल कल्चरल पोलिटिकल मूवमेंट इन महाराष्ट्र। सो थ्रू दिस फेलोशिप उन्होंने जो काम किया है और जो चालू है अभी, मुझे लगता है कि वो यहीं खत्म नहीं होगा, वो आगे जाएगा। और तो एक बहुत ही यूनिक तरह का अनुभव था और वो गाने हम जब सुनेंगे तो उसका और मजा हमें आएगा, उसकी डेप्थ हमें पता चलेगी। तो कुछ चीजों के बारे में केशव भाव के साथ बात करनी है। एक तो है जो वो खुद उसी गाँव से आते हैं, वो खुद उसी संस्कृति से आते हैं, उन्होंने खुद बचपन से वो गाने सुने हैं, भजन सुने हैं। उनके लिए ये सिर्फ प्रोजेक्ट नहीं था, ये सिर्फ ग्रांट नहीं था, या ये कुछ ये सिर्फ अभ्यास नहीं था। तो जो एक बचपन की जो मेमोरीज थी, वो स्मृति थी, उसको खोजबीन जैसे उन्होंने बोला है, पर उसके परे जाके एक महाराष्ट्र के अम्बेडकराइट मूवमेंट का जो कल्चरल पॉलिटिक्स है, संस्कृति को लेके जो राजकीय चेतना लोगों में जगाना या लोगों को उस तरह का इंस्पिरेशन देना, ये काम दलित शायरों ने किया है और वो सभी शायरों ने किया है। मुझे लगता है कि जब हम ओरल हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं या ओरल फॉर्म्स के बारे में बात करते हैं, मौखिक इतिहास के बारे में बात करते हैं, तो कई बार वेदों का उल्लेख आता है कि वेद कैसे, वेद पठन और कैसे सिखाए गए और वेद लिखे नहीं थे और कितनी भव्य वो एक हमारी हिस्ट्री है। पर ये सारी जो ओरल हिस्ट्री है कि जिसको हम निरक्षर बोलते हैं, ये निरक्षर शब्द अभी इलिटरेट करके एक उसको एक निगेटिव टोन आ गया है, लेकिन निरक्षर सच में अनलेटर्ड है, जिनको कभी सीखना पढ़ना अलाउ ही नहीं किया हमारे कास्ट सिस्टम ने, उनकी जो ये मौखिक परंपराएं है उसमें जो ज्ञान है, जो कितने जनरेशन से कितने पीढ़ियों दर पीढ़ी आगे जाते आ रहा है, तो मुझे लगता है कि ये इस मौखिक परंपरा के साथ ये अलग तरीके का व्यवहार क्यों हुआ है। और अभी तक आपको लगता है केशव भाव की ये जैसे अलग मौखिक परंपराएं जो भजनों की और वेदों की है और ये दलितों की वंचितों की है, उसके तरफ देखने का हमारे समाज का नजरिया वैसे के वैसा है, बदला है आपका, उसके बारे में आप अगर 2 मिनट में कुछ बोले। जैसा कि एक मेनस्ट्रीम जो हिस्ट्री है तो मेनस्ट्रीम हिस्ट्री ने तो नो डॉक्यूमेंट नो हिस्ट्री ऐसा ही कहा ना। और जैसे कि मैंने अपने प्रेजेंटेशन में कहा था कि ये जो सोशल सिस्टम में जो समाज है, तो इस जातिगत समाज में वो जो निचले जाति के लोगों को इंसान ही नहीं कहा जाता है, उसको उसका कोई मूल्य ही उनके लिए नहीं है। जब इंसान को कोई मूल्य नहीं है तो उनके कलाओं का, उनके गीतों का, भजनों का कोई मूल्य होगा, ये मानना ही एक अलग बात है। लेकिन इसलिए मेनस्ट्रीम हिस्ट्री ने हमेशा उसको ये किया। लेकिन दूसरी जो ये बात है कि 1956 के बाद जो धर्म परिवर्तन हुआ, रिलीजन हुआ, तो दलितों की सोचने की जो समझ भी बहुत अलग बनी है और उनको लगता है कि ये जो मौखिक ट्रेडिशंस है वो हमारी डिस्क्रिमिनेशन की ट्रेडिशंस है, रिलीजियस ट्रेडिशन है, तो इसमें क्यों जाना है, क्यों लटकना है, तो छोड़ दीजिए। तो उन्होंने छोड़ दिया है कि जैसे कि मैं कड़ूबाई की बात कर रहा हूँ, कड़ूबाई को 40 से ज्यादा रामायण अलग से वो जानती है कि वो जो अभी
जो मिलिटेंट हिंदुत्वइज्म है, वो जो रामायण कहती है उसके कई अलग वर्जन उनके पास है, लेकिन हम सुनना नहीं चाहते हैं कि वो जो हमारे कम्युनिटी बीच, क्योंकि हम रामायण से भी अलग है। तो ये कि दलितों की जो नई पीढ़ी है, तो उनको भी ऐसा लगा कि उसमें कुछ नहीं है, वो नया कि वो अभी बुद्धिज्म और उसमें, लेकिन ये नहीं है कि बुद्धिज्म के पहले कि एंटी कास्ट का जो एक विजन था वो अपने गीतों में था, वो अपने भजनों में था, वो कबीर तो कोई कास्ट की मूवमेंट नहीं है। मेरा भाई सबसे ज्यादा कबीर की भजन जो है वो गाती है, तो ये एंटी कास्ट मूवमेंट भी है, लेकिन हम वो पढ़ी नहीं है, तो इसलिए हम उसको उसको निग्लेक्ट करते हैं, समझ लगता है। आपने जो धर्मांतर का मुद्दा उठाया उसी के बारे में एक सवाल है। तराल अंतराल जो एक नॉवेल है, शंकर राव खरात जो काफी बड़े दलित इंटेलेक्चुअल थे, वो मराठवाड़ा विद्यापीठ के वीसी भी बने थे, वाइस चांसलर बने थे, उन्होंने काफी सारी किताबें लिखी है, नॉवेल्स लिखी है, उन्होंने अपने ऑटोबायोग्राफी जो है तराल अंतराल, उसमें ये सारा चीज बहुत अच्छे तरीके से लिखा है कि 1936 ऑनवर्ड्स, 1940s के इसमें जब अंबेडकर के संदेश आ रहे थे गाँव में, जनता जो उनका न्यूज़लेटर निकलता था, और मुंबई से लोग आते थे, पुणे से लोग आते थे, कुछ सुन के आते थे, स्पीच सुन के आते थे, और जनता का पढ़ा के सबको सुनाते थे कि क्या बोल रहे हैं बाबा साहब, क्या बोल रहे हैं, ये सारा चीज छोड़ दो, ये करना छोड़ दो। तो उसी दौरान वो लिखते हैं कि भजन भी चले गए, हमारे पखवाज भी चले गए, हमारा एकतारा भी चला गया, और उसकी जगह कहीं ना कहीं थोड़ी जगहों में सामाजिक जलसा जो होता था गाँव में, प्रबोधन होता था, कीर्तन तो गया, लड़ित गया, लेकिन एक सामाजिक जलसा होता था, पर धीरे धीरे वो भी चला गया, तमाशा जो होता था कभी कभी साल में एक बार वो भी चला गया। और वो लिखते हैं कि ये जो एक वैक्यूम हो गया, एक ऐसी एक दरी हो गई कि वो खालीपन जो आ गया है कि पुराना भी नहीं है और नया क्या है वो पता नहीं है, ये जो एक वो लिखते हैं कि पूरी दलित समाज के लिए उन्होंने चिंता व्यक्त की थी कि ये जो दरी हो गई है, ये जो वैक्यूम हो गया है, जिसको वो पोकड़ी बोलते हैं मराठी में, वो कैसे भरेंगे, वो किस चीजों से भरेंगे, वो किस गानों से भरेंगे। तो क्या आपको लगता है कि ये दलित शायरी, भीम गीत, अंबेडकराइट मूवमेंट में जो गाने आ गए, बहुत पावरफुल गाने हैं, बहुत हमें सोचने को मजबूर करते हैं कि हमारा समाज कैसा है, हमारा व्यवहार कैसा है, तो क्या आपको लगता है कि इस आर्ट फॉर्म ने, इन गानों ने वो जो वैक्यूम क्रिएट किया धर्मांतर के पहले, धर्मांतर के बाद, क्या वो भरा है? एक नई चेतना तो निश्चित रूप से आई है, लेकिन उनके जो इंस्ट्रूमेंट थे, जैसे एक तारीख बजाते, तो हम देश में जो ट्राइब और जो घूमने वाले घुमंतु जाति है उनका एक इंस्ट्रूमेंट रहा है, अपना एक जाति का एक, जैसा कि गीतों का एक सामाजिक इतिहास रहा है, ऐसा एक वाद्य का ही एक इतिहास रहा है। और एक तारी जो कड़ू भाई बजाते, कि अगर एक तारा देख लेंगे तो कौन बजाते हैं, तो महाराष्ट्र में देखेंगे तो ये महार कम्युनिटी के लोग ही बजाते हैं, मध्य प्रदेश में जो कम्युनिटी है वो अपना प्रहलाद सिंह टिपनिया की तो बेसिकली वहीं से है, बंगाल में भी आप देख लीजिए, तो ये जो एक तारा आता है वो कबीर से आता है, और ये जो वीना है, वीना ये ब्राह्मणिकल है, तो अपना इंस्ट्रूमेंट भी वो रेजिस्टेंस की तरफ यूज करते हैं एक तारा, तो तुकाराम के गले में बाद में वीना दिया जाता है, कि जैसे कि तुकाराम के जो अभंग अगर आप देख लेंगे तो तुकाराम के अभंग में चिपली का उल्लेख आता है, ताल का उल्लेख आता है, मेंशन उसको किया है, लेकिन एक तारा का भी उल्लेख आता है, लेकिन ये जो वीणा है तो ये जो एक तारा है तो बाद में बदल जाता है, तो ये अपने लोगों ने अपना इंस्ट्रूमेंट भी एक रेजिस्टेंस के लिए ही बनाया था, लेकिन वो रेजिस्टेंस की जो मेथड बाद में बदल जाती है और उस मेथड में ये तारा पीछे का रह जाता है। एक आपके काम से जो चार शाहिर महिलाएं हैं, शाहिरा है, उनके बारे में आप बहुत लिख रहे हैं और बहुत अच्छी तरह से आपने वो आर्काइव किया है, डॉक्यूमेंट किया है, आपको क्या लगता है कि जो और भी कई शाहिर है, कई लोग गाने गाते हैं, ये जो महिलाएं हैं, मीराताई है, कड़ुबाई है या पंचशीला है,
उनकी क्या खासियत है, एक महिला होने के सहित, एक दलित होने के सहित, एक आर्टिस्ट होने के सहित, उनके गाने में, उनके पूरी जिंदगी में आपको क्या लगता है कि क्या फर्क आया है अम्बेडकराइट मूवमेंट से, अम्बेडकर के गाने गाने से, बौद्ध धम्म के गाने गाने से, बुद्ध के गाने गाने से, क्या आपको ऐसे कुछ लगा? जैसे कि हम देख सकते हैं कि किसी के जिंदगी में हम देख सकते हैं करुबाई क्या है, करुबाई की जो फैमिली है तो बस वो 7-8 साल की थी तब उसके पिताजी चले जाते हैं, बस बाद में शादी होती है और 2 बच्चे होते हैं तो पति ही चले जाते हैं और वो दर दर घूमती है एक तारा लेकर। और पहले हम कई इसके अगर वीडियो देखेंगे तो करुबाई दर दर में एक तारा लेकर घूमती है और उसी से अपनी जिंदगी चला लेती है, रोजी रोटी चला लेती है। लेकिन उसके जिंदगी में एक ऐसा एक पड़ाव आता है कि एक आदमी उसको मिलता है और वो कहता है कि तुझे बाबा साहब का गीत गाने आता है क्या? और वो गीत जो करुबाई पहली बार गाती है वो भी आत्माराम साल्वे का गीत था, तो उसको गाकर वो सुनाती है और फिर वो महाराष्ट्र भर वायरल हो जाता है और लोग सुनते हैं और उसी से लेकर करुबाई की जिंदगी बदल जाती है। तो करुबाई को मैंने जब इंटरव्यू में कहा था कि तो उन्होंने कहा कि भाई मुझे, मैं पहले ये सब भजन गाए ये सब कर दिया लेकिन मेरे 2 बच्चे की जिंदगी संभालना भी मुझे मुश्किल था और कुछ मिला भी नहीं, मूल्यों को लेकर भी कुछ मिला नहीं, लेकिन जब से मैंने बाबा साहब का गाना गाना शुरू कर दिया है तो मुझे सेल्फ रिस्पेक्ट की जो एक नोशन है वो समझ में आने लगी। वो जो पढ़ी लिखी नहीं है वो भी अपने उसके रिस्पेक्ट की जो लैंग्वेज है वो समझ में आने लगती है, रेजिस्टेंस की लैंग्वेज समझ में आने लगती है और वो फिर बुद्धिज्म एक्सेप्ट करती है और कहती है कि नहीं मैं ये गाकर ही अभी मरना चाहती हूँ, यही मेरे जिंदगी की सफलता है। तो ये जो माइंड कल्टीवेशन में जो है, बाबा साहब कहते थे कि ये जो अम्बेडकरी मोमेंट है वो सिर्फ मटेरियल कल्टीवेशन की मोमेंट नहीं है, ये माइंड कल्टीवेशन की जो भी मोमेंट है, तो ये इतनी जो कि कभी स्कूल भी नहीं गई है वो औरत माइंड कल्टीवेशन की जब बात करती है तो मुझे ऐसा लगता है कि ये बदलाव को हमने समझना चाहिए। कड़ुबाई का जो अनुभव है, वैसे ही काफी सारे अनुभव अगर आप पारी पे देखो तो ग्राइंड मिल सॉन्ग्स प्रोजेक्ट जो है, जो नमिता वाइकर लीड करती है, काफी सारी महिलाएं हैं जो निरक्षर है, स्कूल नहीं गई है और जो चक्की पीसती है तब वो जो ओवी गाती है, महाराष्ट्र में काफी सारी अदर स्टेट्स में भी ये ट्रेडिशन है, वो ओवी में से भी वो अम्बेडकर का, बुद्ध का मैसेज सुनाती है सबको। तो महिलाओं ने काफी अपने जो आर्ट फॉर्म्स है, अपना जो गाना है, अपने जो शब्द है, जो उनके शब्द है, कहीं पॉपुलर गानों की धुन है, कहीं अपनी खुद की धुन है, लेकिन वो धुन में भी वो कास्ट को रेजिस्ट करती है, कास्ट के डिस्क्रिमिनेशन को रेजिस्ट करती है, काफी पावरफुल वर्ड्स में भी करती है, काफी अच्छे से बहुत प्यार से भी बताती है। तो मुझे एक लगता है कि महिलाओं का खुद का जो गाना है, खुद का जो उनका ट्रेडिशन है, कल्चरल ट्रेडिशन, उसमें भी उन्होंने अंबेडकर और बाबा साहब के विषय को लाया। सिर्फ बाबा साहब नहीं, रमाई आई, सब चीज, जैसे कि अपने घर के कोई लोग है ऐसे तरीके से उन्होंने वो लेके गए हैं। एक जो शहरों में, मतलब आपने पहले तो बोला ही कि गांव में ऐसी परिस्थिति है कि अंबेडकर का गाना भी आप गाओ या जय भीम भी बोलो तो खून होते हैं, दंगल शुरू हो जाती है, रायट्स होते हैं। और एक बहुत सारा क्रिटिक जो होता है वो आजकल के नए फॉर्म्स पे होता है, जैसे गाने गाए जाते हैं, भीम गीत हमने भी सुने हैं, लेकिन आजकल लोग बहुत बोलते हैं कि ये क्या भीम गीत है, ये तो बाबा साहब का इंसल्ट हो रहा है, बाबा साहब ने क्या मैसेज दिया था और आपने उनको कहाँ लाके रखा है। तो इस बारे में आप कैसे देखते हैं, जो दलित शायरी आपने अभी देखी, हमको बताई, आपने आप सुनाएंगे हमें कभी, और अभी जो चल रहा है तो उसके बारे में आप थोड़ा बताएं। जैसा कि देखिए कि शायरी को अभी हम मार्केट से भी अलग नहीं कर सकते कि जो मार्केट आता है तो कुछ नया नया आता है कि जैसे पहले चलता था एक हारमोनियम, ढोलक और एक तुनतुना करके, तो ये चिपली, ये पूरा हो जाता था और उसका प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छा रहता था, उसी को लेकर चलता था। लेकिन ये जैसा जैसा समय बदलता है तो एक ये साइंटिफिक नए नए इंस्ट्रूमेंट भी आने लगे हैं और उसका एक बहुत उसको कोलाहल जो है, बहुत सारा कोलाहल और सिर्फ म्यूजिक बजता है, उसमें लफ्ज कुछ नहीं है, सिर्फ म्यूजिक बजता है, ढोल बजता है, तो ये तो आया है, ये मार्केट का फंडा है और उस फंडे को
कई जो शायर है वो सरेंडर भी हुए है कि लोग भी वही सुनना चाहते हैं कि लेकिन उनका जो ब्यूटी है जो ट्रेडिशन से आता है कि जैसा कि मीरा उमर अगर खंजरी बजाती है और फिर उसी पे गाती है तो उसका एक अलग ब्यूटी है, लेकिन जो इंस्ट्रूमेंट वो समझ में नहीं आता है अगर वो इंस्ट्रूमेंट से वो गाने लगी तो वो गाने का जो ब्यूटी है वो भी चला जाएगा। कड़ू भाई के बारे में भी ऐसा ही हुआ है कि कड़ू भाई ने मेरे इंटरव्यू में भी कहा था कि जब एक टीवी चैनल पे चली गई थी वो गाने के लिए तो ये सब चैनल वाले उसको ये कर रहे थे कि अगर आप एक तारीख पे मत गाइए, तो कड़ू भाई ने कहा कि नहीं भाई मुझे गाना तो एक तारीख पे आता है, तो उन्होंने उनको पैसे की लालच भी दे दी, तो उन्होंने कहा कि मैं भीख मांग कर जीने वाली औरत हूँ, मुझे तेरे पैसे से क्या करूंगा, मैं एक तारीख नहीं छोड़ दूंगी, तो उन्होंने छोड़ने से नकार दिया। तब उन्होंने उसे एक तारीख पे गाना गवाया, लेकिन बाद में जो फाइनल प्रोडक्ट था उसके साथ बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट उन्होंने जोड़ दिए। तो ये जो म्यूजिक का जो एक ट्रेडिशन है उसका भी मार्केट आया है और मार्केट से बहुत सारे शाहिर प्रभावित भी है, उसके नकारा नहीं जा सकता। ओके, एक आखिरी एक दो चीज बात करनी थी। अभी हम अगर आज क्या हो रहा है हमारे देश में अगर हम देख रहे हैं तो वापस एक पुरानी जो एक ग्रेट इंडियन ट्रेडिशन के तरफ लेके जाने का, वैदिक काल में लेके जाने का प्रयास, अभी तो हम अमृत काल में है तो अमृत काल में क्या क्या होगा हमें पता नहीं, लेकिन वापस वो पुराने सारे प्रथाएं, वापस वो पुराना जो एक कर्मकांड जिसको बोलते हैं कि त्योहार मनाना, सिर्फ त्योहार नहीं पर हर एक विधि और उसका जो रिचुअल बेस्ड रिचुअलिस्टिक जो एक धर्म का या अपने कल्चर का एक रोल है वो वापस से बहुत बहुत बड़ी बड़े पैमाने पे आ रहा है, और वो लोगों की संस्कृति का नहीं है, वो एक बहुत रेडिकल और बहुत मिलिटेंट वायलेंट हिंदुइज्म जिसमें है वो वापस लाने का या सब प्रयास हो रहा है। जैसे कि दलितों पे अभी नए नए जो अत्याचार हुए वो वापस वही पेड़ को बांध के मारना हो या कोई भी हो, तो ये सारा चीज अभी हो रहा है। तो ट्रेडिशन एज रेजिस्टेंस, ये जो एक थीम आप बोल रहे हैं, आप जैसे कि बोल रहे, तो इस शायरी का, इन गानों का, इस तरह के प्रबोधन का आज के जमाने में क्या महत्व है और इसको हम कैसे बढ़ावा दे सकते हैं, सिर्फ महाराष्ट्र में नहीं महाराष्ट्र के बाहर जाके भी ऐसी शायरी जो लोगों को चेतना दे, ऐसी शायरी जो लोगों को बताए कि क्या सही है या क्या गलत है, ब्राह्मणिकल जो एक पेट्रियार्कल सिस्टम है उसके अगेंस्ट कैसे लड़ा जा सकता है। वही चीज हम अपने मूवमेंट में नहीं लाएंगे, पर एक रेडिकल हिंदुइज्म को अगर हमको चैलेंज करना है तो दलित शायरी का, दलित शायरों का आज का रोल आपको आप कैसे देखते हैं? शायरी ने बहुत ही शायरी प्रोग्रेसिव ही है, इसीलिए तो उसको शायरी कहा गया है। शायरी का क्या काम होता है कि जैसे मैंने अपने प्रेजेंटेशन में कहा था कि अन्ना भाऊ साठे ने क्या कहा था कि जो अन्यायाची साल काढणे, म्हणजे अन्यायाला लढणे, ही शायरीचं धर्म आहे असं सांगितलं होतं। लेकिन हमें ये देखना चाहिए कि ये जो हमारे ट्रेडिशंस है वो कास्ट से क्या आता है, रिलीजन से क्या आता है, और हमारे जो पुरानी कल्चर है वहीं से क्या आता है, तो उसमें क्या लेना चाहिए और क्या छोड़ देना चाहिए। अपने हिंदुत्व की बात कही, लेकिन मैंने कहा कि मीरा उमर 40 से ज्यादा रामायण जानती है, लेकिन हमें आज जो ये डोमिनेंट हिंदुत्व का जो कल्चर है वो राम एक दूसरे समूहों को मारने वाला एक आदर्श, और जो मुस्लिम कम्युनिटी के और दंगा भड़काने वाला राम हमें हमेशा सिखाया जाता है। लेकिन अपने एक ट्रेडिशन से एक औरत राम को कैसे समझती है, वो पेट्रार्किकल की एक गाना गाती है मीरा उमर, राम राम काय मनु राम हलक्या दिलाचा, राम राम काय मनु राम हलक्या दिलाचा, नाही तो सीतेच्या तोलाचा। आता हे जे गाणं आहे तर ही एक पेट्रार्की ती कशी बघते आहे की ती सीतेशिवाय रामाला नाही बघते आणि रामाला ती कंडेम पण करते आहे की या सगळ्याच्या याच्यामध्ये। तर ही गोष्ट आम्ही ट्रेडिशन टाकून द्यायची का, की कबीराची जी परंपरा आहे की जी की एक अँटी हिंदू किंवा अँटी कास्ट आणि माणसाला माणूस बनवणारी जी ट्रेडिशन आहे ती ट्रेडिशन आम्ही टाकून द्यायची आहे का? तर या सगळ्या खूप साऱ्या ट्रेडिशन आलेल्या आहेत आणि मला असं वाटतं की शायरीचं ही खूप महत्व आहे। शायरी का ये अपना महत्व यह है कि लोग अभी किसी लीडर का भाषण नहीं सुनते हैं,
किसी लीडर को भाषण वो सुनने में उसे कोई दिलचस्पी नहीं है, लेकिन अगर कोई शायर गाता है जी. तो उसका इम्पैक्ट भी बहुत ज्यादा है और लोग समझते भी बहुत जल्दी है. तो जितना लीडर की उसको क्या कहें, उतनी शायर की है. तो हाँ, तो शायर का क्रेज और उसका समाज के ऊपर होने वाला जो इम्पैक्ट है बहुत ज्यादा है, लेकिन उसको उसका कंटेंट थोड़ा सा बदलना चाहिए. उसका जो परफॉर्मेंस है उसका एक ट्रेनिंग अगर होता है तो ये एंटी हिंदुज्म के खिलाफ लड़ने के लिए मुझे ऐसा लगता है बहुत कारगर हथियार है. जैसा संभाजी भगत, इनकी सूरत पहचान हो भाई, इनके संभल के रहना रे भाई. ये जो गाना गाता है तो कितने लोग जो सारी हिंदुत्व की जो उनकी जो फिलोसॉफी है तो बस ये 4-5 मिनट के सॉन्ग में लोगों को समझाता है. तो ये बहुत बड़ा कारगर हथियार है ऐसे मुझे लगता है. ओके सिर्फ बाकी जो ऑडियंस जुड़े हैं उनके लिए, जो मीरा उमप के बारे में केशव भाव बात कर रहे थे कि जो जिस तरह की रामायण वो गाती है या महिलाओं के ओवियों में और महिलाओं के गीतों में आती है, उसमें ये महिलाएं राम को दोष देती है कि जिस तरह का व्यवहार उसने सीता के साथ किया है. तो वो बोलती है कि वो सीता की जगह नहीं ले सकता, सीता के उतना उसका मूल नहीं है, क्योंकि उसने दूसरे की बात सुन के अपने खुद की बीवी पे संशय उसको आ गया, उसके प्रति उसके मन में कुछ उसने जो भी व्यवहार किया. तो ये कल्चर क्या हमें छोड़ना है, ट्रेडिशन के नाम पे क्या हम ये वाली ट्रेडिशन भी भूलनी है? तो ये सारे सवाल मीरा उमपिया कड़ुभाई के गानों में से हमें निकल के आते हैं. तो ये यही हम मेरी बात मुझे यही रोकनी है. तो तनवीर से मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर ऑडियंस के तरफ से कोई सवाल है तो हम उस सेक्शन में चले जाते हैं. आपको कुछ बोलना था केशव जी? ओके, धन्यवाद केशव जी. थैंक यू मेधा, such a wonderful presentation and such insightful remarks and questions. मेरा ऑडियंस जो हमारी है, अगर उनका कोई प्रश्न है केशव जी के लिए या मेधा जी के लिए, आप वहाँ पे Q&A बॉक्स है, आप अपने सवाल उसमें डाल दें. मैं अनुरोध करूंगा केशव जी और दोनों के लिए अगर भी प्रश्न है आपके, तो तब तक जब तक ऑडियंस हमसे सवाल वो टाइप करते हैं आपने, तो हम थोड़ा सा केशव जी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए जी. जो आपने इसका जो ओरिजिन्स शायरी की उस बारे में थोड़ी सी बातचीत, जब आपने पेशवा की बात की, क्योंकि प्रेजेंटेशन शॉर्ट था तो उसमें बहुत सारी चीजें जो हैं रह जाती हैं, तो उसका जो ट्रांजिशन जो आपने एक तरह से कहा कि जो शायरी का एक तरह से जो नींव वहां पे पड़ी, उस ट्रांजिशन के बारे में, जो ऐतिहासिक ट्रांजिशन है जो हिस्टोरिकल एक वाटरशेड की तरह काम करता है, अगर थोड़ा सा हम मेधा जी आप भी अगर थोड़ा सा हमारे दर्शकों को बता दें कि किस तरह से ये एक तो काल था और इसमें रेजिस्टेंसेस क्या थी. शिवाजी के समय में तो हम समझ गए जो आपने विस्तार से बताया, लेकिन पेशवाओं के समय में और उसके बाद ब्रिटिश काल में जो शायरी का रूप अनुरूप जो इसमें जिस तरह की पोइट्री की जाती थी, जिस तरह के सॉन्ग्स लिखे जाते थे, वो उनका फिर एवोल्यूशन किस तरह से हुआ? क्या साथ साथ भाषा चेंज हुई? जब कास्ट इसका बेडरॉक था तो उसके बाद कास्ट के साथ साथ और कौन से मुद्दे शाहिरी ने ओप्रेशन सप्रेशन महिलाओं के प्रति, खासकर जो आपने मीरा भाई उमप के बारे में कहा कि वो महिलाओं के यहाँ पे राम को ही दोष दिया जाता है, तो उसको और आज के जो हमारे जो मेधा जी ने भी आपसे प्रश्न पूछा कि किस रूप में हम शायरी को देख सकते हैं वहां से लेके आज तक, अगर हम संक्षेप में उसका एक तरह से एक लाइन खींच लें, तो आज की शायरी को हम कहां से देखते हैं? एक तो वो ट्रांजिशन अगर आप उस पर थोड़ी सी रोशनी डालें तो अच्छा रहेगा. धन्यवाद. मैं पहले ही जरा मराठी सांगू का नीट मुझे मदद आई. ट्रांसलेशन बेसिकली शिवाजी महाराजांच्या काळातली जी शायरी होती ती शौर्याने भरलेली ती सगळी शायरी होती. शिवाजीचं स्वराज्य संपलं आणि पेशवे आले आपण असं बघतो, आणि एक गोष्ट घडते पेशव्यांच्या जीवनामध्ये की ती खूप आरामशीर असं सगळं ते आयुष्य येतं, सगळं ऐशो आरामाचं आयुष्य सगळं पेशव्यांकडे येतं. आणि मग त्या पेशव्यांच्या महालामध्ये जे सगळे चालणारे जे कार्यक्रम आहेत, आपण जसं बघतो की पेशव्यांच्या
या सगळ्या स्त्रियांचं काय स्थान होतं आणि मग ते जे कधी काळी शायरी हे जे लोकांना जागृत करण्याचं काम होतं ते एक मनोरंजनाचं पेशव्याच्या काळामध्ये साधन बनतं आणि मग पोवाड्याकडनं शायरी ही लावणीकडे जाते. ओके. आणि पोवाड्याकडनं म्हणजे साधारणतः शायरी म्हणजे लावणीला पण शायरीच म्हटलं जातं, पोवाड्याला पण शायरीच त्या काळामध्ये म्हटलं गेलं. पण शिवाजीच्या काळामध्ये तो वीररस होता आणि तो एकदम मोठ्या प्रमाणामध्ये त्याचे शब्द ते लोकांना हे करणारे होते, पॉलिटिकल अवेअरनेस करणारे होते. हे सगळे शब्द कधी बदलतायत, पेशव्याच्या काळामध्ये बदलतायत आणि मग पेशव्यांचे हे जे शब्द आहेत हे सगळे शब्द लावणीमध्ये बदलतायत आणि मग लावण्या कोणाच्या, तर स्त्रियांच्या लावण्या, त्या सगळ्या शृंगारिक लावण्या आणि मग त्या सगळ्या शृंगारिक लावण्या तर त्या रिजवणाऱ्या सगळ्या लावण्या, त्या स्त्रियांच्या चे उत्थान असं वर्णन करणारे, विपत्तीचं वर्णन करणारे सगळे शब्द. मग आपण या सगळ्या गोष्टी आनंद फंदी असेल किंवा जोशी असतील, राम जोशी, शाही राम जोशी, किंवा त्या काळात ज्या ज्या लावण्या बघितल्या आपण आणि त्या पद्धतीचं जर बघितलं आणि म्हणूनच आपण असं म्हणालो की तमाशाला जे बिभत्स स्वरूप आलं तर ते या सगळ्या पेशवाईच्या काळामध्ये आपल्याला येताना दिसत आहे. आणि पेशव्याच्या ह्याच्यामध्ये राजाश्रयाखाली जी मोठ्या प्रमाणात जी शाहीर होती ही सगळी पुन्हा एक उच्चवर्णीय जाती अशी सगळी शाहीर होते. आणि मग ह्याच्यामध्ये असं सांगितलं गेलं पण अण्णाभाऊ साठेंना की शिवाजीच्या काळातली जी सगळी शाहिरी होती त्याच्यातले अनेक शाहिरांचे दस्तावेज जे आहेत ते दलित वाड्यामध्ये पुजून गेले असं ते म्हणाले. ओके. नवी ह्या सगळ्या गोष्टी आल्या आणि अशा पद्धतीचे शाहिरीचं स्वरूप आपल्याला बदललं दिसत आहे. एक तो केशवजी जो बोल रहे की कैसे इव्हॉल्व हुआ, तो पहले जो एक शाहिरी जो शिवाजी महाराज के रूल में थी वो एक वीर रस से भरी हुई शायरी थी, जो लोगों को शत्रु के खिलाफ लड़ने के लिए एक प्रेरित करने वाली शायरी थी. वीर रस उसका भाव था, मूल भाव था. और वो जैसे उन्होंने पहले भी बोला था कि जंग सिर्फ तलवार की जोर पे हम नहीं लड़ सकते हैं, जंग लड़ने के लिए हमें लोग भी वैसे चाहिए जो जंग लड़ने के लिए प्रेरित हो. और वो जंग लड़ने के लिए उनको प्रेरणा कहाँ से मिलती थी, तो वो पोवाड़ों से अपने राजा के बारे में सुन के, शत्रु के बारे में सुन के, जिसकी कुकर्म के बारे में सुन के, अन्याय के बारे में सुन के लोगों को प्रेरणा मिलती थी. तो वो शायरी एक वीर रस से भरी हुई युद्धों के साथ, युद्ध के साथ गाने वाली शायरी थी. पेशवा रूल में हमें दिखता है कि वो लड़ाई, वो युद्ध थोड़े कम हो गए हैं और वो सारा चीज लावणी में बदल गया है. लावणी जो है वो श्रृंगार रस से भरी हुई लावणी है, जो महिला के शरीर के बारे में है, जो श्रृंगार के बारे में है, जो सेक्सुअल कनोटेशन के साथ आती है, जिसके जिसमें सारे शब्द बदल गए हैं, वो प्रेरणा बदल गई है, वो इंस्पिरेशन उसकी बदल गई है. और वो महलों में पेशवाओं के सामने, राजाओं के सामने जो नाच के साथ, नर्तन के साथ जो पेश की गई, वो लावणी वहां पे आती है. तो उसका पहले वाले पोवाड़ो और उसके साथ का कनेक्शन पूरा निकल जाता है और अलग लोग शाहिरी में आ जाते हैं. और वो लावणी सादर करने वाले को भी शाहिर ही बोला जाता है. तो सब तो एक ही है, लफ्ज तो एक ही है, लेकिन वो अलग तरीके से दिखता है. और अच्छा, फिर हमें दिखता है कि जो दलित शाहिर थे, जो पहले ही शायरी लिखते थे, उनका इस सब में रोल फिर कम होते गया. जो उच्च वर्ण के थे, ब्राह्मण जो शाहिर थे, वो लिखना शुरू किए और दलितों के पास, क्योंकि वो लिख नहीं पाए हैं, लिखते नहीं थे, उनके दिमाग में जो उनके पीढ़ी दर पीढ़ी जो उनका एक मौखिक पूरा जो परंपरा है वो चला गया वहां पे और ये सारा चीज लावणी के तरफ निकल गया. अच्छा, एक कमेंट आया है फेसबुक से, ये विशाल जी हैं जिन्होंने लिखा है, शाहिर फाइट्स फॉर द सोसाइटी एंड डेडिकेट्स हिज लाइफ फॉर द सोसाइटी बट हिज फायरी शाहिरीज आर चेंड, टुडेज सोसाइटी डज नॉट स्टैंड बाय शाहिर. मैं इसी संदर्भ में एक और सवाल पूछना चाहूंगा आपसे और आप दोनों से, मेधा जी अगर आप भी इसका जब शायरी की बात जब हम करते हैं तो एक बड़ा जो प्रश्न जो मैं कोशिश कर रहा था अपने लंबे प्रश्न पर कहीं वो उसमें मैं उसमें वो पूछ नहीं पाया, वो है बात भाषा की, क्योंकि अल्टीमेटली जो ये है लैंग्वेज पे है. म्यूजिकल लैंग्वेज तो अपनी है, जो भाषा में परिवर्तन आता है समय के साथ साथ, जब महिलाओं ने इसमें हिस्सा लेना शुरू कर दिया, महिलाएं शाहिराएं हो गई, उसमें भाषा का जो सबवर्शन है या भाषा का जो एवोल्यूशन है
उसको नोटिस उसमें कितना विस्तार हुआ है भाषा के एवोल्यूशन में, क्योंकि इसमें बहुत सारी जब संस्कृतियां जुड़ जाती हैं और बहुत सारी जब के एक होता है ऑपरेशन, एक होता है ऑपरेशन विद इन ऑपरेशन, एक तो ऑपरेशन हुआ कि जनरल ऑपरेशन है जिसमें मेल फीमेल, लेकिन हमारे घर हम पे जो ऑपरेशन हो रहा है उसके बाद हमारे घर में जो हमारे जरिए ऑपरेशन होता है वो ऑपरेशन ऑफ पेट्रियार्की है, और मोस्ट ऑफ द टाइम्स इट इज एन अनस्पोकन, उसको क्या क्या भाई पिक्चर जो इमेज है वो बहुत बड़ी है ऑपरेशन की, तो ये छोटी छोटी चीजें मानी जाती है और इनको असाइड किया जाता है। महिलाओं के आने से शायरी में जो चेंज आए, जो बदलाव आए, और उन्होंने खासकर भाषा को किस तरीके से उसका इस्तेमाल किया, वो अगर आप थोड़ा सा उस बारे में बताएं हमारे दर्शकों को। तनवीर जी, सवाल का अगर आपको एक जवाब अगर देखना है तो पंचशीला भालेराव का मैं तो जय भीम वाली हूँ, अगर ये आप गाना उसका प्रेजेंटेशन हम देखेंगे तो उसमें मिल जाएगा कि पंचशीला भालेराव जब गाना गाती है कि उमर में भाली भोली मैं तो जय भीम वाली हूँ, और वो जब गाना गाती है तो ये गाना सिर्फ बाबा साहब के बारे में नहीं है, तो दलिता के अंदर जो पेट्रार्की है उसको भी वो की चैलेंज करती है। दलितों के बीच आपने जो कहा कि वो जब गाना गाती है तो उस दलित के अंदर जो पेट्रार्की है उसको भी चैलेंज करती है, और हम देख सकते हैं कि उस प्रेजेंटेशन में कि जब वो गाना गाने लगती है तो बहुत सारी महिलाएं आती है और उनके साथ नाचती है, जुड़ जाती है नाचती है, और एक असर्शन में ये करती है कि हम भी कुछ ये नहीं है, और एक दलितों के अंदर जो पेट्रार्की उसको भी चैलेंज करती है कि मैं बाबा साहब की बेटी हूँ और मैं आप जो ऑपरेशन आप करने जा रहे हो पेट्रार्की का वो मैं नहीं सहूंगी। तो ये गाना को अगर आप देख लेंगे तो ये गाना जब गाती है तो उनके साथ बहुत सारी महिलाएं खड़े होती है और वो नाचती है, तो इस नाचने का मतलब ही यही होता है कि मैं अपना फ्रीडम सेलिब्रेट कर रही हूँ। जी मेधा जी, आप रिस्पॉन्ड करेंगे। कड़ू भाई के जो गाने अगर आप सुने और जो उनका सबसे फेमस गाना है विमाना बाए सोनिया ने भरली ओटी, तो ये सारे लव्स जो गाने में है ना उसके, जो एक महिला का गाना है जो वो बोलती है कि मेरे हाथ में मेरा बच्चा है, फिर सर पे मेरे गोबर का मैं गोबर लेके जा रही हूँ, हाथ में मेरे झाड़ू है, ये सब दलितों के काम वो बोलती है कि कैसे कितनी गरीबी में कितने बुरे हाल में वो रह रही है, लेकिन जब भीमराव आए बाबा साहब आए तो उन्होंने मेरी झोली में सोने का दान डाला है। तो ये सारे लफ्ज कहाँ से आते हैं, ये सारे लफ्ज महिला जब गाती है तभी आएंगे, कोई भी पुरुष शाहिर ओटी या ऐसे गाने नहीं गाएगा, और जब महिला ये गाने गाती है तो वो जो सामने वाली बैठी हुई महिला है उसको वो दिल में चले जाते हैं, ऐसे कनेक्शन हो जाता है क्योंकि वो उसका ही जिंदगी है, उसके जिंदगी के बारे में भी वो गा रही है। तो भाषा, आपने बहुत बहुत अहम सवाल उठाया कि भाषा बदलती है, और मैं मतलब मेरा इतना अभ्यास नहीं है केशव भाऊ जितना, लेकिन अगर आप महिलाओं के लोकगीत पढ़ो या ओवी सुनो तो उसमें जो लफ्ज है वो महिलाओं के ही लफ्ज है, और उसमें जो लफ्ज में वो जो बोलती है, जैसे एक पारी के ही ग्राइंड मिल सॉन्ग्स प्रोजेक्ट में एक मुक्ताबाई जाधव है, उन्होंने दो ही लाइन बोले है, बामणाचे पोरी काय घालत इस सड़ा, मतलब अ ब्राह्मण डॉट गर्ल वाय आर यू स्प्रिंकलिंग वॉटर इन युअर कोर्टयार्ड, आम्ही गेलो बुद्धवाडा आता तुम्ही ढोरं ओढा, सो वी हैव रीच्ड बुद्धाज मेंशन नाउ इट इज अप टू यू टू ट्रैक द डेड कारकास, सो दिस इज हर लैंग्वेज। ओवी तो किसी ने दूसरे ने लिख के उन्होंने उनको नहीं दी है, शायरी में कभी कभी गाने दूसरे लिखते हैं खुद शायर गाते हैं, लेकिन ओवी जो आप अगर देखे दोनों, और शायरी जो महिलाएं गाती है, जो मीराताई गाती है, जो कड़ुबाई गाती है, जो पंचशीला गाती है, उनके जो लफ्ज है वो महिलाओं के ही लफ्ज है, इसलिए उसमें आपको अलग एक दुनिया दिखाई देगी जो पब्लिक लाइफ से परे प्राइवेट स्फीयर में आती है, घर के अंदर भी वो बोलती है, घर के अंदर जो उनके हाल है उसके बारे में भी बोलती है। जी धन्यवाद। हमारे दर्शकों में से तुषार पी हैं जिन्होंने कहा है कि मैं हमेशा मतलब मैं प्रेज भी नहीं करता लावनी या तमाशा को, और एक तरह से धिक्कारता भी नहीं हूँ, क्योंकि मैं बड़ा बड़ा कठिन इसे समझता हूँ कि या तो इसे बहुत बड़ा मानना या एक तरह से धिक्कारना, और आपने बहुत ही अच्छे तरीके से पेशवा से पहले की जो
इतिहास है शायरी का वो बताया. नाउ हिज क्वेश्चन इज वेयर टू सिचुएट द लावणी, लावणी को हम कहाँ पे इतिहास में रखें गिवन इट्स हाईली सेक्सिस्ट एंड मिसोजिनिस्टिक पैटर्न्स ऑफ प्रेजेंटेशन. जो केशव आपने जो बात की थी कि लावणी की जो पेट्रियार्की है जो इसमें आती है भाषा में, शुड वी टैकल द ब्रह्मानिकल अप्रोप्रिएशन ऑफ तमाशा बाय डिसओनिंग इट कम्प्लीटली. कि जो ब्राह्मणों का एक तरह से अप्रोप्रिएशन है, जो उन्होंने तमाशा को वो खा गए हैं, क्या हम उसको एक तरफ हटा दें और एक तरफ से उसको डिसओन ही कर दें, उसका जो हमारा अधिकार है उस पर हम अधिकार को ही गिव अप करें. तो किस तरह से इन चीजों को आप क्या समझते हैं? आप दोनों में से कोई भी जवाब दे सकता. देखिए आर्ट जो होता है हमेशा लोगों को एक उसका एंटरटेनमेंट करने के लिए होता ही है, लेकिन उसका प्रबोधन करने में भी बहुत ज्यादा रोल होता है. कि इसमें पहले कि एक तमाशा था कि जो महाराष्ट्र की जो ट्रेडिशन चली है, कान्हाबाबू साठे ने कहा कि ये संत पंत और तंत. संत मतलब पंत मतलब है ब्राह्मणिकल कल्चर, पंत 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 और तंत. हाँ, और तंत मतलब वो अपना इंस्ट्रूमेंट म्यूजिक. जी तो महाराष्ट्र की ट्रेडिशन ऐसे बनी है. तो तमाशा जो है कि जो कि रूलर इंडिया में, रूलर महाराष्ट्र में जो लोगों का प्रबोधन करने में, मनोरंजन करने में तमाशा का बहुत रोल रहा है. तो तमाशा में बहुत सारे सेगमेंट होते हैं कि जैसे पहले कि एक लावणी होता है, वग होता है, और फिर बाद में बतावनी भी होता है और सवाल जवाब भी होता है. तो ये चलाना था, ये एक कोम्बो था कि एक जैसा कि लावणी आता है तो एक श्रृंगार और ये जो गाने गाते थे. लेकिन जो बतावनी थी तो बतावनी में कई जो महाराष्ट्र की तब से बर्निंग जो सब्जेक्ट थे वही सब्जेक्ट के ऊपर उसका प्रेजेंटेशन था, वर्क था. तो जो अभी जो ड्रामा चलता है तो उस ड्रामा भी वही वर्क से आता है कि एक स्टोरी है और वो लोगों के सामने प्रेजेंट करते हैं, बहुत अच्छी तरह से प्रेजेंट करते थे. आता गाढवाचं लग्न, गाढवाचं लग्न हरिभाऊ आणवीकर खूप सुंदर पद्धतीने ते सगळं प्रेझेंट करायचे आणि बेसिकली ते एक सटायर पॉलिटिकल कमेंट होतं की कशा पद्धतीनं देव आणि धर्माच्या याच्याखाली लोकाला हे केलं जातं, अशा पद्धतीचं एक पॉलिटिकल कमेंट होतं. त्याच्यानंतर भाऊ पकडणी तो जो वर्क पहिल्यांदा अगोदर श्री गणेशाचं नमन असं सगळं करायचं, तर भाऊ पकडणी ते नमन पण बदललं आणि त्याच्यामध्ये पहिलं नमन महात्मा फुलेला, ज्योतिबाला आणि डॉक्टर आंबेडकराला असंही त्याच्यामध्ये आणलं. आणि मग वेगवेगळे वग असं विक्रमादित्याचा वग, वेगवेगळ्या ते गुलबा कवालीची गोष्ट, ह्या ज्या सगळ्या जुन्या स्टोरीज कितीतरी याच्यामध्ये त्यांनी आणलेल्या होत्या. पण आपण काय केलं की तमाशातली फक्त लावणी एवढाच एक कंटेंट पकडला आणि त्याला खूप अलीकडच्या काळामध्ये मार्केटमध्ये आणलं आणि मग ते लोकांना आवडलं आणि तेवढंच आपण विकलं आणि बाकीची सगळी गोष्ट मात्र तमाशाच्या नावावर आपण ती फोडून टाकली. तर याचा अर्थ आपण याला समग्रतेमध्ये समजून घेण्याची गरज आहे. थँक यू. आपने ट्रान्सलेशन भी कर दिया साथ साथ. ऋत्विका, डू यू हैव एनी क्वेश्चंस? एंड जब तक बाकी लोग हमसे सवाल पूछें मैं चेक करता रहूंगा. नहीं, एक तो तमाशा के बारे में मैं एक थोड़ा बोलना चाहूंगी कि एक तो ये क्या हम उसको छोड़ दे, क्या हम उसको बंद कर दे, ये सवाल जो तमाशा करते हैं, जो सादर करते हैं, जिनकी वो जिंदगी है उनके सवाल है और निर्णय भी उनका है. तो ब्राह्मणिकल अप्रोप्रिएशन तो हर फील्ड में होता है, हर चीज में होता है, हर आर्ट फॉर्म में होता है. जैसे कि नाट्य गीत है, महाराष्ट्र में नाट्य गीत एक बहुत मिडिल क्लास ब्राह्मणिकल आर्ट फॉर्म है, बहुत पुराने नाट्य गीत है और उनकी अगर आप धुन देखो, ट्यून देखो, तो वो काफी सारी तमाशा से, लावणी से आई है. ओरिजिनल लावणी की ट्यून्स है जिसपे बहुत बहुत पॉपुलर नाट्य गीत बने हैं जो बहुत सारे मिडिल क्लास घरों में बहुत प्यार से सुने जाते हैं, लेकिन वो लावणी नहीं कभी सुनते हैं, वो तमाशा कभी नहीं देखेंगे. तो ये अप्रोप्रिएशन तो बहुत पहले से हुआ है, भाषा के साथ भी हुआ है कि कौन सी भाषा पहले आई और कौन सी भाषा बाद में आई. तो वो ब्राह्मणिकल अपर कास्ट अप्रोप्रिएशन तो हर चीज में है. तो तमाशा क्या हम छोड़ दे, क्या हम बंद कर दे, ये मुझे नहीं लगता कि ये हमारे निर्णय है. ये तो वो परफॉर्मेंस के निर्णय है, जो वो आर्टिस्ट के निर्णय है जिनकी वो जिंदगी है, उनके लिए वो सिर्फ परफॉर्मेंस नहीं है, वो उनकी लाइफ है. और पारी पे दो बहुत अच्छी स्टोरीज
तमाशा पे है जिसमें वो कहती है कि ये तुरुंग है पर मैं उसको छोड़ना नहीं चाहती। तो ये भावना भी हमें समझनी बहुत जरूरी है कि ये क्या है। बिल्कुल सही है कि वो सेक्सिस्ट है, बिल्कुल सही है वो मिसोजिनिस्टिक है, वो महिला की शरीर के बारे में, महिला के बारे में इक्वालिटी के साथ बात नहीं करते हैं, पर ये क्या और फील्ड्स में नहीं हो रहा है, ये क्या बाकी जगह पे नहीं हो रहा है। तो ये सारे निर्णय जो लोग वो परफॉर्म करते हैं उनके है, ऐसे मेरा मानना है। अच्छा, एक सवाल है मालविका झा जिन्होंने हमें लिखा है कि बाबा साहब से पहले what were the subjects of the songs sung by men and women of the era before Baba Sahab against the casteism? Has anyone tried to document it? Keshav ji, Baba Sahab se pehle subject kya hota tha geeton ka? Aur kya kisi ne, dono shahir aur shahiraon ka subject kya tha? Kya kisi ne inko document karne ki koshish ki hai abhi tak? Jaise ki Baba Sahab ke pehle jo shahir hai, Gopal Baba Valankar hai, Kishan Phagu ji Bansode hai, तो उनके जो शायरी और जो आता है गोपाल बाबा वलंकर तो फूले के साथी भी रहे हैं, तो उससे पहले उनके जो शायरी में आता है तो अनटचेबिलिटी के बारे में आते हैं, जो पुरानी जो ट्रेडिशन है उस ट्रेडिशन के बारे में आते हैं, दलित कैसे दमन के शिकार होते जा रहे हैं उसी को लेकर वो आते हैं और वो अपनी शायरी में उसी बात को रखते हैं, वो उजागर करते हैं कि जैसे कि एक मुक्ता सालवे है कि वो अपने ईश्वर को एक खत भी लिखती है। तो ये ट्रेडिशन बाबा साहब के जो पहले है वो आती है, वो बेसिकली वो एंटी कास्ट भी है कि वो सवाल भी पूछती है। एक प्रश्न आला है केशव भाऊ कि जागतिकीकरणाच्या सगळ्या संदर्भामध्ये जागतिकीकरणाचा आंबेडकरी याच्यावर काय परिणाम झालेला आहे शायरीवर? हाँ, जसं मी मगाशी म्हणालो की आपण जसं म्हणालो की नवे नवे जे सॉंग्स येत आहेत, गाण्यांचे चाली बदलत आहेत, गाण्यांच्या गाण्याचे कंटेंट्स बदलत आहेत, वाट माझी बघतोय रिक्षावाल्या सारख्या नव्या याच्यावरती गाणे बसवले जात आहेत, किंवा बऱ्याच वेळेला खूप असा फक्त ते साऊंड इन्स्ट्रुमेंटच वाजता आहे, तर अशा पद्धतीचा एक जागतिकीकरणाचा आणि मार्केटला जे काय हवंय अशा पद्धतीचा कंटेंट पण आता जनरेट केला जातोय की मार्केटला काय हवंय आणि मार्केट तशा पद्धतीने विकत घ्यायला सुरुवात करत आहे। अशा पद्धतीचा एक जागतिकीकरणाचा खूप मोठा जो परिणाम आहे तो आपल्याला झालेला बेसिकली दिसतो आहे। आणि दुसरी एक गोष्ट दिसते आहे की आंबेडकरी सगळ्या शायरीमध्ये बाबासाहेबाबद्दलची कृतज्ञता ठीक आहे, पण अलीकडे तेच एक रेटॉरिक परत परत पुन्हा एक भक्तीच्या पातळीवर जाते की काय अशी शंका वाटावी अशापर्यंत पण ती जात आहे की काही इश्यूजला घेऊन आणि म्हणजे वामनदादा कर्डकापर्यंत किंवा संभाजी भगत किंवा अशी काही जे काही शाहीर आहेत महत्वाचे शाहीर गंगाधर पौ सारखे हे इश्यूजला घेऊन बोलतायत काय म्हणजे अँटीकास्टला घेऊन बोलतायत, डिस्क्रिमिनेशनला घेऊन बोलतायत, पेट्रार्कीला घेऊन बोलतायत, तर या सगळ्यांच्या बद्दल आता ह्या सगळ्या शाहीरमध्ये बोललं जात आहे असं नाहीये। तर मग बेसिकली ते एक आरती ओवाळण्याचं काम जे आहे तर अशा पद्धतीची जी गोष्ट आपल्याला ह्या नव्या जागतिकीकरणामध्ये दिसते आहे। Thank you. Ritvika, do you have any questions? Yeah. Firstly, thank you, Keshav ji and Medha ji for the presentation and also Medha ji for helping out with the translation from Marathi to English. Yeah. Keshav ji, to both of you, the question is, for the audience, two of the articles with the documentation is up on Paris website and soon we'll have rest of the stories too. So, this is an important work and it also showcases how such work and the process of archiving is also important and not let stories and these voices get lost. So do you plan to extend your work in other regions across Maharashtra and also across states? So I would like to know something about that. हे जे आत्ता तुम्ही आर्काइविंगचं काम केलेलं आहे आणि त्यातल्या स्टोरीज काही पारीवर पब्लिश झाल्यात काही होतील, तर ऋत्विकाचा असा प्रश्न आहे की हे काम महाराष्ट्रात इतर प्रांतामध्ये किंवा महाराष्ट्राच्या बाहेर घेऊन जाण्याचा किंवा तिथे जाऊन अशाच पद्धतीचं काम करण्याचा तुमचा काही विचार आहे? खरं तर म्हणजे आणखी खूप काम करण्याची गरज आहे, म्हणजे बेसिकली
खूप सारं म्हणजे दलित शाहिरामध्ये ही जी सगळी म्हणजे त्या अर्थानं शाळेतनं गेलेली लोक आहे, पण समाज जीवनाचं अत्यंत उत्तम भान असणारी ही सगळी लोक आहेत आणि त्यांच्या गीतामधनं ते सगळं आलेलं आहे. पण ते बेसिकली काही डॉक्युमेंटेशन करून ठेवत नाहीये. हा म्हणजे आता अनेक खूप लोक म्हणजे महिला आहेत ते पाळणे गातात, पाळणे पाळणे असतील, गोंडल्याची गाणी असतील, कि जसं तुम्ही ओव्या म्हणालात की ते खूप सारं डॉक्युमेंट करून ठेवण्यासारख्या गोष्टी आहेत. खरं तर अशा पद्धतीची जर आता इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्टनी जसं याला मदत केली आहे, पण बेसिकली हे ऑडिओ फॉर्म मध्ये जर रेकॉर्ड करायचं असेल तर मला खरंच खूप आनंद वाटेल की याचं खूप सारं मटेरियल आणि या सगळ्या गोष्टी आपल्याला करता येऊ शकतील. Okay, Keshav Bhav is saying he'll be happy to work on this because lot of it needs to be recorded, especially songs sung by women on various occasions in the family, like birth of a child or naming ceremonies. And these songs are never written. They are nowhere written. But they are such creative songs and you can really listen to them and see what women's wit is. You know, it's full of wit, it's full of wisdom, it's full of fun. So it needs to be recorded and it needs to be done in other states, of course. So that is what he's saying. Great. I think we have run out of time also. I don't think there are any questions, further questions from the audience. Yeah. There are only observations here and there, sketchy ones. इससे पहले एक छोटा सा प्रश्न मैं पूछूंगा, उससे हम विराम देंगे आज की शाम को, कि रामायण का बहुत Can't hear you. Can you hear me now? Yeah. Yeah. So रामायण का हमने बहुत बहुत बारी जिक्र हुआ during the discussion and keeps my internet keeps wobbling, so sorry. That's okay. Internet That's connection okay. थोड़ा सा. तो केशव भाव और मेधा जी, क्या अब कहानी बदलनी चाहिए? क्योंकि कहानी का इंटरप्रिटेशन जो उसके कैरेक्टर्स हैं, जो उसका मूल है, वो वहीं पे रहता है. वहां पे इल्जाम आप राम पे लगाओ, सीता पे लगाओ, या वाल्मीकि पे लगाओ, या दशरथ पे लगाओ, या किसी और पे लगाओ, कहीं ना कहीं वो स्ट्रक्चर में इंसान फंस ही जाता है. क्या अब समय है कि कहानी बदलनी चाहिए शायरी में भी, और हमारे बीच भी कुछ और कहानी का, हमारे बीच कुछ और कहानी आनी चाहिए जो शायरी की भाषा और परिभाषा को भी एक एक नई दिशा दे हमारे आज के टाइम में, जहां शायरी की बहुत जरूरत है. जो आपने बताया भी कि ये जो इट कैन इनेबल रेजिस्टेंस अगेंस्ट द पेट्रियार्की, ब्राह्मणिकल जो स्ट्रक्चर्स हैं, या कोई भी ऑपरेशन है, जो भी छोटे से छोटे लेवल का ऑपरेशन या बड़े से बड़े लेवल का ऑपरेशन जो सोसाइटी में है, घर पे है, हमारे परिवार में है, हर जगह पे, क्या इन सब से परे जो जो रामायण की भाषा है या जो उसका ओवरऑल स्ट्रक्चर है वो काफी डोमिनेटिंग है, उसमें हम किरदारों को इधर उधर करके थोड़ा सा कुछ इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं. 300 रामायण है, 300 रामायणों में हम इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं, लेकिन क्या इस कहानी के आगे भी हमें सोचने की जरूरत है आज के दौर में? क्योंकि रामायण ही, राम ही आज के दौर में एक ऐसी चीख है जो आदमी को डरा भी देती है और फिर उसी से आदमी को सहानुभूति भी दी जाती है कि राम ही आएंगे. ये तो पेचीदा सवाल है, पेचीदा सवाल है, लेकिन जो ट्रेडिशंस आती है कि एक कल्चर जो है, तो कल्चर से क्या आता है, रिलीजन से क्या आता है, और कास्ट से क्या आता है. तो ये जो डोमिनेंट जो पॉलिटिकल पार्टी है, वो राम का जो हमें संबंध दिखाती है, वो किसी के ऊपर सत्ता के लिए वो दिखाती है, लेकिन जो रूलर जो एग्रीकल्चर कल्चर आता है, उस कल्चर में वो नहीं आता है कि एक आइडियल राजा करके, एक कहानी करके, क्योंकि लोग जो बड़े हुए हैं सभी, कि एक माँ अपने बच्चों को जो कहानी सुनाती है तो वही से कहानी अपनी सुनाती है, लेकिन वो ये नहीं सोचती है कि अपना बच्चा राम को का नाम लेकर किसी का मर्डर कर दे, तो ये तो नहीं चाहती है. लेकिन ये पॉलिटिकल पार्टी वाले राम की वो इमेज बनाते हैं. तो हम ये जो राम की जो इमेज है, क्या राम हम उनके लिए छोड़ दे? अगर ये रूलर क्लास में बहुत सारा उसका एक अलग इमेज है, तो उसको एक अलग से हम रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, उसको समझ सकते हैं कि उसको रिप्रेजेंट अलग से रिप्रेजेंट करने की जरूरत भी है,
और बहुत सारे लोगों ने किया है, जैसे कि एक शिवाजी महाराज का रिप्रेजेंटेशन लेकर चला है, शाहिर बाबा पुरंदरे का शिवाजी बहुत अलग है, और जानता राजा में उन्होंने दिखाया है, लेकिन उसी शिवाजी महाराज को लेकर संभाजी भगत ने जो प्ले किया है वो बहुत अलग तलग से उनको दिखता है, पर्सन वही है, लेकिन उसका रिप्रेजेंटेशन अगर बदलता है तो नरेशन भी बदल सकता है, बदला भी। रामनाथन ने हमसे सवाल पूछे, इन्होंने पहले तीन पॉइंट्स रखे हैं कि आज के जमाने में हम देख रहे हैं कि एक जो सत्यशोधक मूवमेंट है उसमें भी चेंज है, फुले का जो ओरिजिनल महात्मा राव फुले का जो ओरिजिनल विजन था स्पेशली इन महाराष्ट्र, उसमें भी एक शिफ्ट लगी हुई है, कबीर दोहे तक शाखाज ने अप्रोप्रिएट किए हैं, अब शाखाओं में गाए जाते हैं, और इसके बाद We are seeing many versions of Dr. Ambedkar के हमें बहुत सारे वर्जन मिलते हैं। One which Prime Minister talks about, जो प्रधानमंत्री एक वर्जन है जिसकी वो बात करते हैं, and a diametrically opposite version which the radical विद्रोही movements talk about। इसके जो opposite एक diametrically बिल्कुल विपरीत जो वर्जन है उसमें विद्रोही हम बात करते हैं। तो क्वेश्चन उनका है, what are the tactics plus cultural politics among today's lok shahirs in Maharashtra? Tactics kya hai aur inki jo apni jo sanskritik jo rajniti hai uska kya hai, cultural politics jo hai uske kya tactics hain jo aaj ke daur ke hamare contemporary shahir shahiraye hain? Keshav ji, ki maine pehle bhi kaha ki ye abhi मैंने अपने प्रेजेंटेशन में कहा कि एक ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल है, कि ये जो शाहिर है वो कुछ पढ़े लिखे नहीं है, ये जो दुनिया का जो पॉलिटिक्स बदल रहा है, जो फिलोसॉफी बदल रहा है, उसको नहीं समझ रहे, उनके पास जो भी नॉलेज और ज्ञान आया है वो ट्रेडिशन से आया है, लेकिन समाज के अंदर उनका बहुत बड़ा प्रभाव है, समाज उनको सुनता है। तो इस शाहिर को एक पॉलिटिकली एजुकेट करने की, मतलब फिलोसॉफिकल थोड़ा सा जो एक अंडरस्टैंडिंग है उसको बढ़ाने की एक जरूरत है। और ऐसे देख लेते हैं कि जिसको थोड़ा सा, अगर मैं स्पष्ट कहूँ, जिसको थोड़ा सा एक मार्क्सिस्ट अंडरस्टैंडिंग होता है उसकी शायरी बहुत अलग तरह से चली जाती है, तो वो उसका एक पॉलिटिकल एजुकेशन होता है कि वो अपने उद्देश्य के लिए लिखता है। लेकिन गांव-गांव में ये बहुत बड़े लोग, ये लोग मौजूद है, तो अगर उसको एक पॉलिटिकल कंटेंट हम दिया जाए और उसी को लेकर अगर जागृति बनती है तो एक मेजर प्रबोधन का, रेजिस्टेंस का एक हथियार बन सकता है, और ये कल्चरल रिवोल्ट का भी एक हथियार बन सकता है। तो मेजर जरूरी है कि एक पॉलिटिकल और फिलोसॉफिकल थोड़ा सा एक एजुकेशन करने की जरूरत है। लेकिन आपके हिसाब से जो रामनाथन जी ने क्वेश्चन पूछा है वो ये है कि जो, क्या जो अभी के हमारे शाहिर शाहिराए हैं, क्या उनके बीच ये चिंता और चिंतन का विषय है, जिस तरह से अंबेडकर बाबा साहब को अप्रोप्रिएट किया जाता है, जिस तरह से कबीर के दोहे इस्तेमाल में लाए जाते हैं, उनका राजनीतिकरण किया जाता है, जिस तरह से कबीर के गीत शाखाओं में गाए जाते हैं, और जिस तरह से, एक सिंपल सी बात लें इसको पॉलिटिकल न बनाने के लिए, कि एक तरफ से आप बुद्धिज्म का प्रचार करेंगे, आप चाइना जाएंगे, जापान जाएंगे, और दूसरी तरफ से अगर 10,000 लोगों ने हिंदू मत त्याग दिया है और बुद्धिज्म में वो इनिशिएट हो गए हैं, तो उसके लिए एक एमएलए को अपना पद त्यागना पड़ रहा है, क्या इस चीज की चिंता और चिंतन आजकल की शायरी में दिखती है जो महाराष्ट्र में है? हाँ, एक दादू सालवे जो है वो बाबा साहब की गजल गाते हैं, तो उसका ट्रांसलेशन जो है मेदाताई करेंगे तो मराठी में गजल है, कैसा बनता, कोणी होऊ इते भक्ती पुना सुलतान या भूचे, कुणी होऊ इते भक्ती पुना सुलतान या भूचे, तयासी झुंजते राहू अनुन त्वेष भीमराया, कुणाच्या रागा लोभाची अमा तमान काही, खऱ्यास्त वाज पत्करला तयांचा रोष भीमराया। इट्स अ गझल दॅट दादू साळवे सिंग्स, अँड ही इज सेइंग दॅट देयर आर पीपल हु आर ट्राइंग टू बी रूलर्स, सुलतान, and as followers of Ambedkar, we will resist them and we will bring that
inspiration back, we will bring that force back, and we will resist any such attempt. So of course there are people like Dadu Sarve who are saying these things, but your I think the question and the concern that Ramu Ramanathan has put forth is very true, that where is this kind of brainstorming, where is this kind of discussion of ideas, exchange of ideas, and the threat of RSS, the threat of Shakhas, the threat of, because they also trade on cultural politics. Their cultural politics is monolithic, their cultural politics is Brahminical, patriarchal, radical, violent, based on hatred and based on defeating other people and making this Hindu Rashtra. So that is very clear. But they also do it through cultural movements. And they have been able to do it. They have been at it for last more than last 70 years. So if that has to be resisted, having a small faction of people resisting it through songs, resisting it through poems and ghazals is not enough. It needs a larger effort. Sambhaji Bhagat has been doing it. Many youngsters have been doing it. Many youngsters have been writing songs. But you know how the state represses and what repressive regime we have. So it's not very easy also to bring this kind of cultural revolt, because the impact and the repercussions are very great. So it's not very easy. I don't think it's very easy. अच्छा एक और प्रश्न है जो फेसबुक से, अच्छा केशव जी आप जी इसी को लेकर श्री गंगाधर सीधा गाता है, गंगाधर वो जो आपने सवाल किया है, तो गंगाधर का एक गाना है, वो क्रांति के दीवानों तुम्हें जागना पड़ेगा, अगर आज नहीं जागे तो कल पछताना पड़ेगा, मनुवादी शक्तियां सर उठाने लगी है, अपने ही चमन को मिटाने लगी है, तो सब एक बन के इनको रोकना पड़ेगा, इस देश को बचाओ तबाही के पहले, इतिहास नया लिख दो हिफाजत के पहले, गंगाधर ही तुझको साथ लड़ना पड़ेगा। तो इस लड़ने की भाषा और ये सब हो रही है, कंसर्न में है और वो गा भी रहे हैं। अच्छा केशव जी और मेधा जी, एक प्रश्न जो काफी लोगों ने प्रेजेंटेशन से पहले भी मुझे पूछा ईमेल के थ्रू, मैसेजेस के थ्रू, वो था लिटरेचर, जो शाहिरी पे लिटरेचर है, काम कहाँ पे हुआ है। अभी राम बहेती हम इन्होंने फेसबुक पे लिखा है, there's a big tradition of leftists in शाहिरी, अंबेडकरी शाहिरी should connect with the works of अनाभव साठे, अमर शेख, नाजिम हिकमत, हाँ चेरा बंडूराजो, हाउ डू वी कनेक्ट। तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें ये जो है लोग पूछते हैं कि कहाँ पढ़े। एक मैं जवाब इनका दूंगा कि अनाभव साठे पे IFA ने, हम लोगों ने आर्ट्स रिसर्च में मिलन चांपा नेरकर का जो प्रोजेक्ट है, उन्होंने अनाभव साठे की पूरी जिंदगी पे और बाकी सारे मूवमेंट्स पे जो उनसे कनेक्टेड थे, जिसमें दलित पैंथर्स हैं, लेफ्टिस्ट मूवमेंट्स है काफी, उस पे उन्होंने काफी रिसर्च किया 2.5 साल, और उन्होंने एक स्क्रिप्ट लिखी है, वो डॉक्यूमेंट्री बनाने वाले हैं उस पे। तो बाकी ये हमारी तरफ से एक छोटी सी कोशिश थी IFA की तरफ से वो प्रोजेक्ट सपोर्ट करने की। अगर आप कुछ रेफरेंसेस दें हमारी ऑडियंस को कि कहाँ कहाँ ये रेफर करें, किस किस किताब को, किस पुस्तक को, कोई ऐसी जगह है, कोई ऐसा लिटरेचर है जहाँ पे मिल सके हमें। अंबेडकर शायरी के पहले एक दो लोगों ने एक काम किया है, डॉक्टर कृष्णा किरवले करके एक कोल्हापुर यूनिवर्सिटी में मराठी के प्रोफेसर थे, उन्होंने एक काम किया है, और दूसरे भगवान दास ठाकुर अम्बेडकर जलसा, उनका दोनों का एक PhD का थीसिस था, इन दोनों ने काम किया है। लेकिन वही एक रिपीटेशन होता है बाद में, लेकिन जो अभी नया जो है कि खास करके उनके जो थीसिस का जो सब्जेक्ट है वो 50 तक आता है, उससे आगे नहीं जाता है, लेकिन 1950 के बाद जो जो शाहिरी आई है उसका क्या बदलाव आया है, कौन शाहिर है, उनके क्या गीत है, उनकी क्या भाषा है, उनका क्या एस्थेटिक है, उसके बारे में अभी तो कोई काम नहीं हुआ है। और खास करके मराठवाड़ा के जो शाहिर है तो उसी के बारे में तो कोई नहीं हुआ है, क्योंकि वो खासकर मुंबई और पुणे बेस्ड जो शाहिर है, कम से कम गलती से तो उनके तरफ कैमरा चला ही जाता है, लेकिन मराठवाड़ा तो ऐसा रहा है कि वो गलती से भी कैमरा नहीं जाता है उधर। अच्छा, उसके बारे में कोई काम नहीं हुआ है। अच्छा, मेरे ख्याल में ये हमारा आखिरी प्रश्न था, हम लोग समय से काफी
काफी हमने समय ले लिया, बहुत आगे आ गए आप दोनों का, मेधा जी और केशव जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये प्रेजेंटेशन बहुत यादगार प्रेजेंटेशन है और ऑडियंस ने खूब एंजॉय किया, खूब इंफॉर्मेशन आपसे मिली और बहुत सारे जो प्रश्न आए उनसे हमें भी सीखने को मिला। हम आगे भी उम्मीद करेंगे कि आप लोगों से जुड़े रहें और बहुत सारी चीजें जो हमें आपसे सीखने को मिली हैं वो हमें याद रहेंगी। आपका हमसे जुड़ने के लिए शुक्रिया बहुत बहुत, और हमारी ऑडियंस का, खासकर जिन्होंने जो अब तक हमारे साथ बैठे हुए हैं, आप लोगों का धन्यवाद। मैं इससे पहले कि हम इस शाम को विराम दें, मैं अपनी कलीग ऋत्विका से आई विल रिक्वेस्ट है, केशव जी जिस तरह परी के साथ हमने ये कोलैबोरेशन किया है, किया था, इसी तरह हमने कुछ और इंस्टीट्यूशंस के साथ यहाँ बेंगलोर में कोलैबोरेशन किया है, और ऋत्विका थोड़ा सा उनके बारे में एक डेढ़ मिनट अगर हम आप हमारे साथ रहें। ये मैं आपसे अनुरोध करूंगा केशव जी, खासकर क्योंकि आपका हमारे साथ एक्सपीरियंस रहा है जुड़ने का, कि आप हमारी ऑडियंस से अगर अनुरोध करें कि वो इसके लिए अप्लाई करें, क्योंकि पहले हम इसमें ओपन हाउसेस करते थे तो हम जगह जगह, शहर शहर, गांव गांव जाके लोगों से मिलते थे, उनको बताते थे चीजों के बारे में, फिर पेंडेमिक आ गया और हम कंप्यूटर के सामने आ गए, तो तब से जो आपस में बातचीत होती थी वो हुई नहीं। तो अगर आप भी उसमें थोड़ा सा, अगर आपकी तरफ से कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, मैं ऋत्विका जी से अनुरोध करूंगा कि वो इन दो इंस्टीट्यूशनल कोलैबोरेशंस के बारे में बताएं हमारी ऑडियंस को, और उसके बाद मैं एक छोटी सी अनाउंसमेंट 30 सेकंड के लिए करूंगा कि आने वाले जो कल से हमारा महीना शुरू हो रहा नवंबर में, हम एक और शोकेस करने जा रहे हैं, उसकी थोड़ी सी डिटेल और डेट मैं ऑडियंस को बता दूंगा। थैंक यू तन्वीर, एंड थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग विद अस टिल लाइक ओवर 1 आवर टू अस नाउ। सो एज वी कोलैबोरेट विद परी दिस ईयर अंडर आर्काइव्स एंड म्यूजियम्स प्रोग्राम, वी आर कोलैबोरेटिंग विद टू इंस्टीट्यूशंस एज ऑफ नाउ। द कॉल्स आर आउट फॉर द फ्रेंच इंस्टीट्यूट इन पॉन्डिचेरी, वेयर वी विल बी इम्प्लीमेंटिंग, लुकिंग टू इम्प्लीमेंट टू प्रोजेक्ट्स, वन क्रिएटिव एंड वन स्कॉलरली। The French Institute Pondicherry has an interesting collection of across disciplines. For this particular call, we have opened up and decided to open up rather to four creative and scholarly projects, three collections, two of which are photo archives and one is in herbarium. So this is a request and appeal to all of you who are listening to share the call. The call details of the call is already on our social media and website. The deadline for the applications is 26 November. Go through the details, and any kind of help that is required to develop the proposal, to get in touch with the archive, to know more of the collection, you will find everything on the call and the emails. So the second call and the collaboration that will be going out, which is our request for proposals, will be with archives based out of Bangalore, which is the Kamra, which is Queer Archives for Memory, Reflection and Activism. This archive is housed at the National Law School in Bangalore. And here also we are looking at one creative and one scholarly project to be implemented. So the calls, the request proposals for Kamra will be out soon in the coming weeks. So keep an eye out on the social media and website of IFA. And also to mention here that we accept proposals in all Indian languages. So feel free to write to us on the emails given, and we look forward to having your applications. Thank you. Thank you, Ritvika. Thanks for this intro. And I hope our listeners will, some of them will apply. केशव जी, आपका हम अगर 20-30 सेकंड में जो हमारी ऑडियंस है, क्योंकि पहले हम ग्रांटीज को या प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर्स को एक तरह से जो हम ले जाते थे साथ में, तो वो प्रेजेंट करते थे, उससे एक मनोबल बढ़ता था सामने वाले का कि भाई आईएफए नहीं बोल रहा है, कोई बाहर का बोल रहा है, तो उनको और उससे प्रोत्साहन मिलता था। तो अगर आप संक्षेप में अपना जो आपका हमारे साथ रहा और हमारी जो हमारे साथ जर्नी रही आपकी जो चल ही रही है, तो उस विषय में अगर आप थोड़ा सा हमारी ऑडियंस को अनुरोध करें कि वो अप्लाई करें इस प्रोग्राम के लिए। जैसा कि मैंने अपने प्रेजेंटेशन में कहा था कि आत्माराम सर्वे से मेरी मेमोरी जुड़ी हुई थी और मैंने
जब पारी और इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट से अप्लाई किया तो इंडिया फाउंडेशन आर्ट ने जो मुझे हेल्प किया, उन्होंने पैसे की बात छोड़ी है लेकिन उन्होंने जो मुझे मोटिवेट किया इस प्रोजेक्ट को और पारी और उसके प्लेटफॉर्म पर आत्माराम की स्टोरी और ये सब स्टोरी जाने लगा था, मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये जो दबे हुए लोग हैं उनका जो अपना एक मौखिक इतिहास, उनका हिस्ट्री, ये सब पब्लिक डोमेन में आने का जो एक महत्वपूर्ण काम पारी और इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट ने किया है, ये काम के लिए सबको एक इंस्पायर करने वाला काम है। और मैं सभी को अनुरोध करूंगा कि इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट का जो प्रोजेक्ट है उसके लिए अगर वो आप करना चाहते हैं तो वो अप्लाई करें। और इंडिया फाउंडेशन फॉर आर्ट का जो मेरा अनुभव रहा है वो बहुत ही प्यारा अनुभव और बहुत ही आनंद देने वाला काम करने वाला ऐसा अनुभव रहा है। थैंक यू केशव जी फॉर सच काइंड वर्ड्स एंड वंस अगेन आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। आने वाले नवंबर में हम 24 नवंबर को दिस इज द नेक्स्ट शोकेस प्रोजेक्ट शोकेस फॉर ऑल ऑफ यू हू आर लिसनिंग टू मी राइट नाउ 24th ऑफ नवंबर वी विल हैव सिद्धि गोयल। शी इज अ कथक डांसर कोरियोग्राफर एंड टीचर बेस्ड आउट ऑफ दिल्ली। शी इज गोइंग टू लुक एट द कोर्टिजांस हु कॉन्ट्रीब्यूटेड to the shaping of early Bollywood in the early 20th century. वो इसमें presentation करेंगे 24th November 6:30 same समय में। आप हमको Facebook पे या Instagram या Twitter पे follow कर सकते हैं जहाँ से आपको information मिल जाएगी। And if you're not you know on our mailing list, drop us an email and we will put you on our mailing list for further communication about the events and what we do and the projects that we implement. Thanks a lot. बहुत बहुत धन्यवाद आपका केशव जी। अब यहाँ इसको वहीं यहीं पे विराम देते हैं और आप सभी को शुभ रात्रि। Have a good evening. Thank you. See you on 24th. Thanks a lot. Thank you. Thank you, Tanvir ji. Thank you, Richard. Thank you. Thank you, Mitra bhai. Thank you.